Okay, so everybody welcome. I would like to welcome you all for today's class. So we have been doing a very big broad session of immunity and immunodeficiency diseases. So where in immunodeficiency today we will be talking about the secondary immunodeficiency diseases, basically the most important one, HIV/AIDS. So this is a very huge topic actually this is a huge topic and this has It is a very broad topic. ये actually आप HIV पढ़ते हो तो just you can integrate each and every subject in it. Patho कर लो, micro कर लो, PEDs कर लो, gynae कर लो, every subject you can just integrate all the subject because and not only subject, HIV तो आपका सारा सब कुछ टॉपिक्स भी इन्वॉल्व कर लेता है, ठीक है. ये टॉपिक्स भी इन्वॉल्व कर लेता है, इन्फेक्शन को इन्वॉल्व कर लेता है, निमोनिया इन्वॉल्व कर लेता है, लिम्फोमास इन्वॉल्व कर लेता है. सो ये टॉपिक भी बहुत कुछ इन्वॉल्व कर लेता है. सो बेसिकली दिस बिकम्स अ ह्यूज टॉपिक एंड ऑब्वियसली वी विल ट्राई टू मेक इट शॉर्ट एंड ट्राई टू जस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स को हम ज़्यादा देखेंगे और पैथोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देखेंगे और बाद में व्हेन वी जस्ट डू डिजीज प्रोसेस इट्स एंड देन ऑल्सो वी विल ट्राई टू इंक्लूड दोज थिंग्स. ओके, एट वन इन वन गो टीचिंग एच आई वी विल बी टेकिंग लाइक मोर देन 10 days. एच आई वी अपने आप में एंड एच आई वी कैन हैव कैन द क्वेश्चन फ्रॉम एच आई वी कैन बी आस्क फ्रॉम एनी वे, कहीं से भी पूछा जा सकता है. वेरी ब्रॉड टॉपिक है. नाउ बेसिकली माई सेल्फ आई एम डॉक्टर अनिल शर्मा एंड आई हैव बीन टीचिंग यू pathology. We are general pathology, we are doing general pathology and basically tomorrow we are doing MCQs and tomorrow and day after tomorrow MCQ related to immunity chapter. Okay, clinical immunology, basic immunology MCQs we have already done or the basic concept, so those now we'll doing those that part of immunology where we have disease process are involved. So basically tomorrow and day after tomorrow we will be doing MCQs related to immunology. And these MCQs will be covered from each and every point of view, from your patho, medicine, pedia, wherever you can go, you will be, they will be covered. Okay. So now coming to the topic matter. So you can just subscribe to Unacademy. Unacademy is going to be one of the biggest branch. It's a very big field or it's a huge field where you can just get lot of information and you just your preparation you can it's going to be one of the best preparatory medium in India. Okay, in India for any kind of exam, not only PG but UG, any kind of IAS, any kind of exam. So you can just subscribe Unacademy will obviously help to get secure good marks, plus it will help to secure good positions also because there are best faculty over here. Believe me, there are best faculties in Unacademy. You will be getting in pathology also there are very very good teachers teaching and their way of teaching is fabulous. Okay, you can just subscribe and get teaching by those teacher or you can select your own teacher who is teaching you. You can subscribe using my code also. That is ANILIVE. So Anil Live. You can use this code and get 10% discount. So, and we have a tradition of starting every day with some आज का ज्ञान टॉपिक सम एंड वन आज का ज्ञान टॉपिक विच बेसिकली आई प्रोवाइड यू एवरी डे आज सेक्शन दैट इज नॉन एज आज का ज्ञान. सो वेरी वेरी इन आज का ज्ञान व्हाट यू विल बी गेटिंग इज यू विल गेट अ टॉपिक इन्फॉर्मेशन अबाउट एनी वन ऑफ द टॉपिक रैंडम टॉपिक ऑफ पैथोलॉजी यू विल गेट एन रैंडम इन्फॉर्मेशन अबाउट रैंडम टॉपिक ऑफ एनी अदर सब्जेक्ट एंड देर इज एन एम सी क्यू ऑफ द डे. ओके, सो देर इज थ्री थिंग्स विच वी डू एवरी डे इन आवर क्लास सो दैट यू कैन गेट लिटिल बिट ऑफ नॉलेज फ्रॉम अदर सब्जेक्ट्स ऑल्सो ऑफ अदर सब्जेक्ट ऑल्सो एंड दैट विल ऑब्वियसली हेल्प यू टू जस्ट आई स्टिमुलेट यू फॉर अदर सब्जेक्ट ऑल्सो. सो लेट्स स्टार्ट विथ टूडेज आज का ज्ञान एंड सो दिस इज इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी पिक्चर. अगेन यू कैन बी आस्क इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी नाउ इन एग्जाम बिलीव मी वन क्वेश्चन इन पैथोलॉजी will be asked from electron microscopy. Okay, so this is a fixed question, one question from stains
सो स्टेंस के स्टेन से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा. बेसिकली यू विल बी गेटिंग वन क्वेश्चन फ्रॉम स्टेन ऑल्सो. सो दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड वन क्वेश्चन यू गेट फ्रॉम लिम्फोमा एंड ऑल. सो लिम्फोमा वन क्वेश्चन वहाँ से भी बनता ही बनता है. ओके एंड वन क्वेश्चन बेसिकली मैक्सिमम चांसेस देर आर यू माइट गेट फ्रॉम इन्फेक्शन एंड मोस्टली द इन्फेक्शन कवर्ड इज माइकोबैक्टेरियम. सो बस यू कैन गेट वन क्वेश्चन रिलेटेड टू माइकोबैक्टेरियम एंड ऑब्वियसली जाइंट सेल एंड ऑल एंड ऑब्वियसली फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम जनरल पैथोलॉजी ऑफ इन्वॉल्विंग एपोप्टोसिस इन्फ्लामेशन एंड दिस इम्यूनिटी पार्ट. ओके सो विच यू आर डूइंग. सो दिस आर बेसिक एरियाज वेर यू विल बी गेटिंग एम सी क्यू इन पैथोलॉजी. ओके सो टूडेज क्वेश्चन दिस इज एन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप एंड ऑब्वियसली मोस्ट ऑफ द इट इज शोइंग मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनल्स बट यर वन थिंग यू कैन सी वाट इज सो यर दिस क्वेश्चन यू कैन गेट इन योर एग्जाम एंड इन वाट इज दिस एरो मार्क्ड स्ट्रक्चर. वाट इज दिस एरो मार्क्ड स्ट्रक्चर. सो यर यू कैन सी दिस एरो मार्क्ड स्ट्रक्चर. सो ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है ना. ये देखो एक ऐसा स्ट्रक्चर है, एक ऐसा खींच के ऐसा स्ट्रक्चर है. ओके सो व्हाट इज दिस स्ट्रक्चर. सो दिस बाय नाउ मस्ट ऑफ यू हैव गेस्ड योर आंसर राइट और मस्ट ऑफ यू नो कि ये क्या है. बट नाउ दिस इज अ यू नीड टू रिमेंबर दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक और ये बहुत हाई यील्ड क्वेश्चन है. ये कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बहुत हीट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में पूछ सकते हैं ये फिगर दे के. ओके सो बेसिकली यू कैन बी आस्क्ड दिस फिगर यू दिस क्वेश्चन. सो ये कुछ भी नहीं है, ये बर्बेक ग्रैन्यूल्स है. ओके बर्बेक ग्रैन्यूल्स. सो बर्बेक ग्रैन्यूल्स, सो दिस आर बर्बेक ग्रैन्यूल्स विच यू कैन सी. सो दिस पिक्चर, सो दिस इज शोइंग बर्बेक ग्रैन्यूल्स हियर. दिस इज अ बर्बेक ग्रैन्यूल. ओके दिस इज अ बर्बेक ग्रैन्यूल्स. ओके सो नाउ दिस इज सीन इन लैंगरहांस एंड हिस्टोसाइटोसिस. सो हिस्टोसाइटोसिस एक्स भी बोला जाता था इसको पहले. सो दिस इज सीन इन लैंगरहांस हिस्टोसाइटोसिस. नाउ यू कैन फ्रेम दिस क्वेश्चन इन डिफरेंट वे. ओके सो बेसिकली ये क्या हाँ होता है, बच्चों में होता है, बोनी लीजन में दिखा सकता है, बोनी लीजन भी दिखा सकता है एंड बच्चों में बच्चों में ज़्यादातर दिखाता है. सो यू विल बी लाइक क्लिनिक हिस्ट्री ऑफ अ चाइल्ड एंड इन्वॉल्विंग बोन्स ऑफ टिश्यू. ओके एंड यू कैन बी गिवन एन एक्सरे फाइंडिंग ऑल्सो एंड यू कैन बी आस्क दिस क्वेश्चन. ओके सो दिस ऑल आर दिस इज दिस टेनिस रैकेट. सो यू कॉल इट टेनिस रैकेट लाइक. ओके टेनिस रैकेट लाइक ये हाई इमेज में लाइक टेनिस रैकेट लाइक फिगर दिख रहा है. सो बेसिकली दिस इज इन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में बर्बेक ग्रैन्यूल्स LCH में दिखेगा. ओके एंड कैसा दिखेगा, इलेक्ट्रॉन डेंस क्रॉस स्ट्राइशन दिखता है इसमें. इलेक्ट्रॉन डेंस क्रॉस स्ट्राइशन होते हैं. ओके सो दिस इमेज यू जस्ट कीप इन योर माइंड. यू कैन सी इन योर कमिंग एग्जाम्स इन बेसिकली इन पैथोलॉजी. ओके सो दिस आज का ज्ञान रिलेटेड टू दिस इमेज. नाउ यू शुड नॉट बी सरप्राइज इफ LCH का क्वेश्चन आपको उसमें भी आ जाए. व्हाट इज माइक्रोस्कोपी के हिसाब से भी. ओके दे कैन गिव यू अ स्लाइड. सो दे कैन गिव यू स्लाइड लाइक दिस. सो दिस सी दिस स्लाइड. ऑब्वियसली दे कैन गिव यू हिस्ट्री रिगार्डिंग अ बॉय एज 14, 4, 10, एनी काइंड ऑफ एज बॉय एंड हु हैड अ मास इन द सोल्जर में मास बता सकते हैं. दे कैन बी इन सोल्जर एंड द एक्सरे शोज सच थिंग्स. ओके एंड देन यू कैन बी आस्क्ड अ क्वेश्चन कि व्हाट एंड द माइक्रोस्कोपी ऑफ इन दैट मास गेव दिस थिंग. ओके दिस नाउ सी हियर दिस इमेज इज बेसिकली शोइंग यू लॉट ऑफ थिंग. ओके सो बेसिकली शोइंग लॉट ऑफ थिंग दिस हिस्टियोसाइट्स दे आर शोइंग. दिस आर द ऑल द हिस्टियोसाइट्स एंड कैसा हिस्टोसाइट्स दिखेगा. तो देखो यहाँ पे ये हिस्टोसाइट्स, ये लैंगहार सेंस कहते हैं. यहाँ पे इसको फिर से मिटाते हैं. ओके सो सी या दिस प्लेस, यहाँ पे एक न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है, ये न्यूक्लियस के अंदर ये कॉफी बीन जैसा दिख रहा है, ग्रुप दिख रहा है. सो दिस आर द लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप. सो लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप रिजेंबलिंग कॉफी बीन जैसा. ओके सो दिस वे दे विल ये लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप्स जैसा दिखेगा और यहाँ भी है ग्रुप्स. ओके लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप दिस, ये भी लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप. सो कॉफी बीन टाइप ऑफ सेल्स एंड सी हर लॉट ऑफ इसनोफिल्स. ये इसनोफिल भरा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारा इसनोफिल्स है. सो दिस लॉट ऑफ इसनोफिल्स एंड देयर कैन बी प्लाज्मा सेल्स ऑल्सो एंड ऑल. सो दिस टाइप ऑफ फिगर बेसिकली दिस इज अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ LCH. ओके सो ऐसा भी दिख सकता है. दे कैन गिव यू एग्जाम इन एग्जाम सच थिंग एंड दे कैन आस्क यू अबाउट द डायग्नोसिस ऑफ दिस केस. ओके सो इनफिल्ट्रेशन बाय द लैंगरहांस सेल्स. सो लैंगरहांस सेल्स आर बेसिकली पॉलीगोनल सेल्स विद इसनोफिलिक साइटोप्लाज्म. सो ये साइटोप्लाज्म इसनोफिलिक है, पॉलीगोनल सेल्स है, ओवल न्यूक्लियाई है विथ लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप्स रिजेंबलिंग कॉफी बीन्स. ओके एंड नेक्स्ट थिंग यू कैन सी इसनोफिल्स, जाइंट सेल्स, न्यूट्रोफिल्स,
फॉर्म सेल्स, लिम्फोसाइट्स, प्लाज्मा सेल्स, फाइब्रोसिस, नेक्रोसिस कैन बी सीन, ओके, एंड एटिपिकल माइटोटिक फिगर कैन ऑल्सो बी सीन इन दिस केस, ओके. सो दिस इज LCH का केस है. सो यू टॉक्ट अबाउट LCH, यू कैन रीड अबाउट हिस्टोसाइटोसिस, विल टॉक अबाउट हिस्टोसाइटोसिस इन टॉपिक्स, कमिंग टॉपिक्स. सो बेसिकली दिस यू कैन गेट इन एग्जाम इन टू वेज, वन ऐसे स्लाइड दे के आ सकता है, और दूसरा एंड डोंट बी सरप्राइज LCH पैथोलॉजिस्ट जो क्वेश्चन बना रहा है दे सकता है, ठीक है, बिकॉज LCH इज अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड दिस केस आर वेरी वेरी कॉमन. एक बात यह कि जैसे कि यू आर व्हेन यू आर गिविंग एम्स का एग्जाम, एम्स का पेपर यू फील इट्स अ वेरी टफ पेपर, ओके, बट एक्चुअली क्या होता है, एम्स में बहुत ही स्पेसिफिक केसेस भी आते हैं. यू गेट लॉट ऑफ स्पेसिफिक केसेज इन एम्स एंड यू कैन गेट मस्ट रेयर ऑफ द रेयर केसेज ऑल्सो यू कैन गेट एट एम्स, ओके. सो सिंस यू कैन गेट मस्ट रेयर ऑफ द रेयर केस एंड द टीचर्स ओवर देयर दे आर फॉर्मिंग द क्वेश्चन एंड से दे फॉर देम दैट रेयर ऑफ द रेयर केस इज वेरी नॉर्मल टाइप ऑफ थिंग, ओके. सो दे कैन सेट देयर द स्टूडेंट्स ओवर देयर the MBBS students over there, they have class over there, and when they have classes, so the teacher teaches them such things, okay, the teachers show them so that cases, so clinical classes hote hain wagera wagera, so because and for the students over there those things are not difficult then, okay. So now, so rare of the rare cases can also be asked in AIIMS and all. In NEET PG वैसे AIIMS का ही कुछ questions उठाता है, इधर उधर लेता है, बनाता है और अपना भी कुछ question frame करता है. तो basically you need to be aware of some such things also, okay. So basically, so this is another aaj ka gyan and this is from anesthesia. So I have taken this from anesthesia. So what is this? So this is basically showing malampatti scoring, okay, malampatti scoring. So this is showing malampatti scoring anesthesia ke liye malampatti scoring kiya jata hai. You are seeing scoring. So this is malampatti scoring and obviously you have a class 1, class 2, class 3 and class 4. So you can be given in exam this figure like this, okay, and you can be asked about the malampatti scoring, kaun sa class hai ye bolke, they will not, they would be giving you this A, B, C, D, isko idhar udhar kar denge, okay, or what, which all which class is this, or they can just straightforward ask about the class 1, class 2, class 3, class 4. So ye question bahut this is also one of the very important topic in anesthesia, malampatti scoring, which can be asked in coming exams, okay, with or which is previously also asked. So basically malampatti scoring, what is, patient is in upright position, mouth is open as wide as possible and not sticking tongue out, okay, so tongue should not be out. So there are you say it class 1, 2, 3, 4, so 3, 4 is you are your only visible structure is hard palate, okay. So start from 4, you are just opening, your only visible thing is hard palate, and the intubation will be basically difficult and impossible. Then obviously you can see soft palate also and base of uvula, so thoda sa jyada khul jata hai, that is stress 3, base of uvula dikh jata hai, okay. So this is possibly difficult, but then you can see in 2 you can see more of opening, that is soft pillar way, so hard palate, soft palate, and you can see pillars and soft palate dikh sakta hai. And then there are tonsillar pillar, soft pattern, and entire uvula will be seen. Only here part of uvula will be seen, and here entire uvula will be seen. Uvula will be seen. So this is grade 1, this is grade 2, grade 3, and grade 4. Okay. So grade 1 matlab you can open your mouth properly, and intubation can be done easily. Okay. Grade 2 is also you can open mouth. Not that properly like of 1, but yes, some part of uvula is seen. In here, all part of uvula is seen. Okay. And obviously here only soft palate is seen, uvula is not seen. In third part you can see only a base of uvula or soft palate is only seen, and then in fourth part hard palate is seen. So this is malampatti scoring in anesthesia. You can go and read about this scoring, okay, and one question you can get about this scoring, very very important topic in your anesthesia. So now let's come towards the today's topic. So we are talking about HIV AIDS, okay. When we talk about HIV AIDS, what you need to know is one more thing. I have also MCQ of the day. So basically blue dot cataract is caused by, so this is from ophthalma.
वेरी इजी क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है. सो बेसिकली यू नीड टू रूट थ्रू थिंग दैट, एक तो कैटरैक्ट के बारे में पढ़ो. ओके, यू नीड टू रीड कैटरैक्ट, और कैटरैक्ट के बारे में जब पढ़ रहे हो तो बेसिकली प्लीज़ रीड अबाउट द कॉम्प्लिकेशंस ऑफ ट्रीटमेंट एंड कॉम्प्लिकेशंस ऑफ कैटरैक्ट ऑल्सो. ओके, सो दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज कैटरैक्ट में आजकल जो ज़्यादा क्वेश्चन फॉर्मेशन हो रहा है दैट इज़ कॉम्प्लिकेशंस ऑफ ट्रीटमेंट और आफ्टर, क्योंकि कैटरैक्ट का ट्रीटमेंट दैट हैव बिकम सो नॉर्मल नाउडेज. सो डॉक्टर्स दे आर और डॉक्टर्स दे आर मोर एंड मोर कंसंट्रेटेड टुवर्ड्स व्हाट आफ्टर कैटरैक्ट क्या होता है. ओके, आफ्टर कैटरैक्ट बोल के भी कॉम्प्लिकेशंस होता है. सो आफ्टर कैटरैक्ट कॉम्प्लिकेशन यू नीड टू नो, उसका डायग्नोसिस कैसे करते हैं. सो यू जस्ट आजकल देर इज अ ट्रेंड ऑफ आस्किंग क्वेश्चन रिलेटेड टू आफ्टर कैटरैक्ट और कैटरैक्ट के सर्जरी के बाद जो फीचर्स होते हैं उसके बारे में. ओके, सो कैटरैक्ट पढ़ो. सो दिस अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, रैदर डायरेक्ट क्वेश्चन जो आ सकता है. ब्लू डॉट कैटरैक्ट इज कॉज्ड बाय डायबिटीज, विल्सन्स डिजीज, एटॉपिक डर्मेटाइटिस और कैल्कोसिस. ओके, सो ये आपको पूछ सकता है. तो इसका आंसर विल गिव यू, आई विल गिव यू एट द एंड ऑफ द दिस क्लास टुडे. सो बेसिकली बाय दैट टाइम यू कैन जस्ट कमेंट इन द कमेंट सेक्शन कि वॉट इज द आंसर टू दिस क्वेश्चन. सो वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, वेरी वेरी सिंपल आंसर टू दिस क्वेश्चन, नॉट अ डिफिकल्ट वन. ओके, सो कम्स टू द टॉपिक एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशेंसी. सो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशेंसी इट्स अ सेकेंडरी प्राइमरी इम्यूनो डिफिशेंसी है और ये बेसिकली इज अ सिंड्रोम. इट्स अ सिंड्रोम दैट इज अ कम्प्लेक्स ऑफ सिम्टम्स दिखता है दैट डेवलप्स एज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ सीवियर एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशेंस. सो बिकॉज ऑफ इम्यूनो डिफिशेंस वाट हैपन बिकॉज ऑफ दिस इम्यूनो डिफिशेंस इट विल लीड टू अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, सेकेंडरी न्यूरोप्लाज्म एंड न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशन. सो दिस आर मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स विच यू कैन सी इन केस ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशेंसी. एंड ऑब्वियसली अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन आर वन ऑफ द मोस्ट मेजर कॉज ऑफ डेथ इन HIV AIDS. ओके, सो दिस इज कॉज्ड बाय इम्यूनो डिफिशेंसी वायरस HIV. सो इट इज कॉज्ड बाय इम्यूनो deficiency viruses HIV, and this acquired immunodeficiency is a basically in cell itself is a syndrome. Okay, it's a syndrome. Now basically this is caused by, so basically this is caused by a retrovirus. So HIV is a retrovirus. Okay, retrovirus of lenti family. So it's a retrovirus of lenti family it is caused. Okay, so now there are high risks for developing HIV AIDS. So there are some of the risk categories which are very high for developing HIV AIDS. So you can the first is heterosexual or bisexual men. So this has heterosexual or bisexual men, homosexual or bisexual males. So this gay males, so gay, it is known as. So basically these have high chance of transferring AIDS among one another, because now there can be any route. So an anal route is very very important route of transmission and very easy route of transmission. Okay, very very easy route of so this is the so homosexual or bisexual method is the most common route of transmission. And this bisexual or homosexual or bisexual male by this route, whether that is this is लगभग 50% केसेस ट्रांसफर बाय दिस मेथड. ओके, 50% केसेस ट्रांसफर बाय दिस मेथड. सो इन दिस मेथड व्हाट इज दैट इज यू कैन ऑल्सो कॉल इट लाइक URAI. सो वी ऑल्सो नो इट बाय UR इन एग्जाम दिस टर्म कैन बी यूज एज. सो URAI. सो URAI इज बेसिकली अनप्रोटेक्टेड रिसेप्टिव एनल इंटरकोर्स. ओके, अनप्रोटेक्टेड रिसेप्टिव एनल इंटरकोर्स. सो दिस URAI, बाय URAI मैथड देर कैन बी ट्रांसफर ऑफ HIV AIDS. ओके, नाउ बाय दिस मैथड द ट्रांसफर रेट बाय URAI मैथड it is nearly 1.4%. so this you need to remember. So there is 1.4%, and obviously this can be transformed by basically if there are some laceration. So there are more chances of laceration wound forming when there is in anal sexual contact. Okay, so with because of that laceration, and so mucosa becomes exposed, and whenever the mucosa is exposed, then HIV there are the easy chances or HIV gets easy entrance. Okay, HIV gets an easy entrance. Now the next important
वे ऑफ ट्रांसमिशन इज बेसिकली हेट्रोसेक्स सॉरी इंट्रावेनस ड्रॉग यूजर. सो आई वी ड्रॉग यूजर, सो यू कैन दो दोज यू आर आई वी ड्रॉग यूजर. सो इन द आई वी ड्रॉग यूजर, सो दिस कैन बी ट्रांसफर्ड बाई इंट्रावेनस ड्रॉग यूजर. सो इंट्रावेनस ड्रॉग यूजर, वॉट डू दे डू? बेसिकली दे विल दे विल दे वो एक्चुअली क्या करते हैं, दे जस्ट यूज डिफरेंट सीरीन्स ड्रग्स एंड ऑल एंड हॉन्स दैट सीरीन्स एंड ड्रग्स कैन लेट यू ट्रांसफर ऑफ दिस एच आई वी एड्स. दैट कैन बी अ मेथड ऑफ ट्रांसफर ऑफ एच आई वी एड्स. सो एच आई वी ड्रग यूजर हैव ऑल्सो वेरी हाई रेट ऑफ ट्रांसफर ऑफ एच आई वी एड्स. देन पेशेंट विथ हेमोफीलिया, सो इन पेशेंट विथ हेमोफीलिया यू नीड टू ट्रांसफर बेसिकली ब्लड फैक्टर 8 एंड फैक्टर 9 ट्रांसफर करना पड़ता है. सो इन सच केसेस ऑल्सो देर कैन बी हाई रेट ऑफ ट्रांसफर ऑफ एच आई वी एड्स. सो द ब्लड कैन बी कंटामिनेटेड, द ब्लड कैन बी कंटामिनेटेड. सो दैट कैन बी ऑल्सो वन कॉज ऑफ हेमो दिस ट्रांसफॉर्मेशन. देन रिसिप्ट ऑफ द ब्लड एंड ब्लड, सो ब्लड कंपोनेंट्स, सो दिस आर ऑल्सो वो आर नॉट ऑल्सो ब्लड ट्रांसफ्यूजन. बेसिकली दिस बेसिकली वॉन्ट्स टू से द ब्लड ट्रांसफ्यूजन एंड दिस कैन be also cause of HIV AIDS. So in this we get about around 1% chances. Okay, here we have around 1% of transmission. And heterosexual transmission, so heterosexual transmission is another method of transmission, and here also there this the heterosexual method have very high rate of transmission, high rate of transmission in heterosexual method. So in this method basically what you need to know is from female to male the chances of contamination from female to male is 0.04%. So this can be asked in exam. And from male to female is 0.08%. Okay, it is 0.08% from male to female is 0.08%. So from female to male is 0.04%, and from male to female it is 0.08%. So basically as a seminal fluid will have high amount of viral load. So and whenever there is any kind of infection in that area like urethritis ho gaya ya epididymis ho gaya, epididymitis ho gaya, to wo infection, because of that infection it will get more, because there will be more activation of T cell, and more the T cells are activated, more there is chance of spread of the virus. Okay, सो नाउ दिस डिजीज हैव दिस कैरेक्टरिस्टिक फीचर, जितना टी सेल एक्टिवेट होगा उतना ही ज़्यादा ट्रांसफर होने के चांसेस होता है इस सेल में. दो टी सेल प्रोटेक्शन के लिए एक्टिवेट होते हैं, बट जितना टी सेल एक्टिवेशन होगा उतना ही मोर चांसेस ऑफ वायरल कंसनट्रेशन होगा, और वायरस का बढ़ने का उतना ही ज़्यादा चांसेस होता है. ओके, सो दिस अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट विच यू नीड टू अंडरस्टैंड. Now the major route of transmission are there three major route of transmission, that is one is sexual transmission, parental transmission, and mother to infant transmission. Okay, so these are the three major route of transmission. So we have talked about sexual transmission, which can be homosexual or heterosexual, any type of sexual transmission. So this can be sexual transmission. So the sexual transmission is basically a dominant mode of transmission of this disease. Okay, it's a dominant mode of transmission, and most of the disease are caused by sexual transmission. And in sexual transmission, most common transmission mode of transmission is basically your homosexual method. So this is basically whenever there is any kind of abrasion in the skin or कहीं भी कुछ एक्सपोजर होने का जहाँ भी चांसेस है. सो इन बिकॉज एंड इन होमोसेक्सुअल मेल देर दिस चांसेस ऑफ एक्सपोजर इज वेरी हाई. सो सेक्सुअल ट्रांसमिशन इज वेरी वेरी हाई इन केस ऑफ योर और इज अ मेजर रूट ऑफ ट्रांसमिशन फॉर एच आई वी एड्स. ओके, सो नाउ एंड ऑब्वियसली एनल रूट इज मोर sexual transmission is more common also because in anal area there are more amount of dendritic cells बहुत ज़्यादा present होते हैं. okay, dendritic cells present होता है, और तो उन वो भी एंटीजन को कैरी करने में हेल्प करते हैं. डायरेक्ट डेंड्राइटिक सेल्स भी एच आई वी एड्स का एंटीजन को कैरी कर सकते हैं, एंड दे कैन ऑल्सो टेक दोज एंटीजन टूवर्ड एंड हैंस कैन द एंटीजन और द एड्स एच आई वी वायरस कैन रेप्लीकेट एंड ऑब्वियसली विद द हेल्प ऑफ डेंड्राइटिक सेल्स ऑल्सो. ओके, सो डेंड्राइटिक सेल्स भी CD4 सेल्स को एंटीजन दे के CD4 सेल्स को एक्टिवेट कर सकते हैं. सो दिस इज ऑल्सो हैंस डेंड्राइटिक सेल्स आर हाई अमाउंट इन द एनल रीजन. सो दिस ऑल्सो कैन बी अ रीजन फॉर सेक्सुअल ट्रांस एच आई वी एड्स का सेक्सुअल ट्रांसमिशन होने का, ये भी एक रीजन हो सकता है. ओके,
नाउ देन वी हैव पेरेंट्रल ट्रांसमिशन. सो पेरेंट्रल ट्रांसमिशन इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ट्रांसमिशन मेथड ऑफ ट्रांसमिशन इन द पेरेंट्रल. सो पेरेंट्रल बेसिकली दिस इज अबाउट आईवी ड्रग यूजर. सो बेसिकली आईवी ड्रग यूजर एंड मदर टू इन्फेंट ट्रांसमिशन इज ऑल्सो वेरी कॉमन टाइप ऑफ ट्रांसमिशन एंड दैट ऑल्सो एच आई वी एड्स कैन बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम मदर टू इन्फेंट बिकॉज मदर द पार्ट्स ऑफ मदर मदर इन्फेंट यूट्रो ट्रांसप्लांटेशन ऑकर्स एंड हैंस the antibody antigens HIV antigens can transfer to the baby also. Okay, so now in mother to infant basically the transfer will be more perinatal. Okay, in a perinatal period jab birth ho raha hai tab hone ka chances bahut zyada hota hai. Mostly occurring in first and second trimester of the pregnancy, and also this is mostly occurring in first and second trimester of the pregnancy. Very very important thing, first and second trimester pregnancy mein hota hai. And perinatal period mein sabse common hota hai. पेरिनेटल पीरियड में सबसे कॉमन होता है. एंड अदर मदर टू फीटस ट्रांसमिशन इट कैन ऑकर बाय ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू अगर हो सकता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी डिलीवरी एंड ब्रेस्ट. सो थ्री मदर पॉइंट वेयर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ट्रांसफर हो सकता है, ब्रेस्ट में ट्रांसफर हो सकता है, और ब्रेस्ट मीटिंग में और पेरिनेटल पीरियड में जब बर्थ ड्यूरिंग बर्थ में भी हो सकता है. सो दिस आर द मोस्ट कॉमन मोड ऑफ ट्रांसमिशन फ्रॉम मदर टू इन्फेंट ट्रांसमिशन. ओके, सो यू टू रिमेंबर दिस. नाउ यू कैन जस्ट रिमेंबर दिस टेबल. यहाँ से कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे कि नाउ एज आई सेड द इंसर्टिव एनल इंटरकोर्स होता है, इंसर्टिव एनल इंटरकोर्स. सो द मेजर चांसेस ऑफ इंसर्टिव एनल इंटरकोर्स का जो रिस्क फैक्टर है वो 0.1% है. ओके, लाइक रिसेप्टिव पेनाइल वेजाइनल इंटरकोर्स. सो रिसेप्टिव पेनाइल वेजाइनल इंटरकोर्स इज रिसेप्टिव. दिस इज बेसिकली मेल टू फीमेल इज 0.08% है, और ये 0.04% है फीमेल टू मेल. ओके, सो दिस क्वेश्चंस दे कैन बी सीन इन एग्जाम. ओके, एग्जाम में एचआईवी के बारे में ऐसे क्वेश्चंस भी पूछ देते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन. यू नीड टू रिमेंबर दैट परक्यूटनेस नीडल पेरेंटल ट्रांसमिशन में ब्लड ट्रांसमिशन हैज़ द हाईएस्ट रेट ऑफ ट्रांसमिशन. अबाउट 92% केसेस का ब्लड ट्रांसमिशन से ही होता है. नीडल शेयरिंग ड्यूरिंग इंजेक्शन ड्रग एब्यूजर्स में, जो ड्रग एब्यूजर्स होता है उसमें 0.6% का चांसेस होता है. ओके, 0.6% का चांसेस होता है. और पॉर्क्यूटनेस नीडल स्टिक्स में 0.23% का चांसेस होता है. ठीक है, रिसेप्टिव एनल इंटरकोर्स. सो रिसेप्टिव एनल इंटरकोर्स, सो मेल टू फीमेल रिसेप्टिव एनल इंटरकोर्स में चांसेस हाई होता है. इट इज़ 1.38% नॉर्मली. ओके, रिसेप्टिव ओरल इंटरकोर्स वेरी लो चांस, बट परसेंटेज स्टडी हैज़ बीन नॉट डन. एंड रिसेप्टिव ओरल इंटरकोर्स में भी लो चांस होता है. नाउ रिमेंबर बाइटिंग स्पिटिंग, ऑब्वियसली देयर आर केसेस with biting spitting have caused HIV/AIDS, but their complete study have not been done. So it has negligible chances by biting spitting throwing body fluids semen or saliva or sharing sex toys. So this all the fluids can have chances of HIV/AIDS. okay, so HIV/AIDS spread karne ka chances ho sakta hai. Now there have been asked question about earwax. So earwax HIV/AIDS transfer karta hai ki nahi hai? So earwax doesn't do. So earwax will not do. So this you need to understand, earwax won't do that. So and then those particles which will transfer, जो transfer करेंगे वो कौन से हैं. So semen करेगा, vaginal fluids कर सकते हैं. Okay, CSF, synovial fluid, pleural fluid. So these all fluids are pericarditis fluid, amniotic fluid, these all fluid are capable of causing what you call is transfer ho sakta hai isse HIV/AIDS. okay, so you need to remember that also. So from this table you need to remember, yahan se kuch bhi question pooch sakte hain, normally percentage deke pooch sakte hain. Very importantly they ask these questions also. And so semen, now the question remains that the feces. सो फिशेज से ट्रांसफर होता है कि नहीं होता? जस्ट नो, इट नहीं होता है. नेजल सिक्रीशन से होता है, नहीं होता है. सो ओके, फिशेज, नेजल सिक्रीशंस, सलाइवा, स्पूटम, सो इन सबसे ट्रांसफर नहीं होता है. ओके, सलाइवा से भी नहीं होता है. बेसिकली सलाइवा में लॉट ऑफ इम्यूनोग्लोबिन्स प्रेजेंट होते हैं, IgG, IgA. ओके, एंड दे आर प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन. ओके, एंड देन देयर इज ऑल्सो वन मोर टर्म इन सलाइवा. सलाइवा में एक और चीज़ होता है, द प्रॉब्लम विथ मी इज दिस
सो सलाइवा में क्या होता है, एक और चीज़ होता है बेसिकली, दैट इज SLPI। ओके, SLPI सलाइवा में, ये SLPI होता है। सो SLP इज सेक्रेटरी ल्यूकोसाइट प्रोटीज इनिविटर। सो सेक्रेटरी ल्यूकोसाइट प्रोटीज इनिविटर, सेक्रेटरी ल्यूकोसाइट प्रोटीज इनिविटर्स आर बेसिकली प्रेजेंट इन सलाइवा एंड हैंस दे विल ऑल्सो प्रोटेक्ट, दे विल ऑल्सो नॉट लेट द HIV वायरस टू बिल्ड अप इन सलाइवा। सो सलाइवा से ट्रांसफर होने का चांसेस बहुत कम होता है, कंसिडर। ओके, यूरिन, वोमिटस, इन सभी ट्रांसफर और स्टडी नहीं किया, दे आर नॉट कंसिडर और ट्रांसफर नहीं होता, जैसे यूरिन, वोमिटस, सलाइवा हो गया, स्पुटम हो गया, नेजल सिक्रीशन, इनसे ट्रांसफर नहीं होता है। ओके, ट्रांसफर ओनली पॉसिबल है इफ देर इज यू हैव ग्रॉस ब्लड, अगर उसमें विजिबल हो, यू कैन सी इफ ग्रॉस ब्लड उनमें विजिबल है, देन यू कैन सी कि ट्रांसफर हो सकता है, नहीं तो ट्रांसफर का होने का चांसेस नील है, लगभग नील है इन दिस केसेस। ओके, सो यू नीड टू रिमेंबर दिस ऑल के थिंग्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ ट्रांसफर एक्सपोजर। सो ये एक्सपोजर का वे हो गया, तो यहाँ पे ये परसेंटेज याद रखना है। नाउ वन मोर थिंग यू कैन रिमेंबर हियर इज बेसिकली दैट जो सेरो कन्वर्जन होता है, सेरो कन्वर्जन का चांसेस होता है HIV में। सो HIV में सेरो कन्वर्जन का चांसेस कितना होता है, सपोज आपको आप इमरजेंसी लैब में काम करते हो, इमरजेंसी में काम करते हो और आपको क्या हो गया, प्रिक हो गया। सो व्हाट आर द चांसेस कि ये कन्वर्ट हो जाए, व्हाट आर द चांसेस कि ये आपको लग जाए, सो व्हाट आर सेरो कन्वर्जन चांसेस कितना है। सो नॉर्मली जो सेरो कन्वर्जन होता है एचआईवी में सेरो कन्वर्जन इट इज़ 0.23 to 0.3% होता है। ओके, ओनली 0.23 to 0.3% होता है, क्योंकि बेसिकली इनका जो मेम्ब्रेन से ट्रांसफ़र है वो इतना अच्छा नहीं है, वायरस डोंट हैव दैट बेटर क्वालिटी, ठीक है, बेटर क्वालिटी नहीं है, फिर भी सी HIV इज़ डूइंग सच हैजर्डस थिंग्स। सो लेकिन इसका इतना अच्छा नहीं है ट्रांसफ़र रेट। नाउ सी बेसिकली अगर विदिन, इफ़ यू गिव मेडिसिन विदिन 24 to 48 आवर, अगर मेडिसिन शुरू कर देते हो 24 to 48 आवर, देन द ट्रांसफर रिस्क ऑफ ट्रांसफर बिकम्स 1/8, इसका 1/8 हो जाएगा। ओके, 1/8 ऑफ दिस रिस्क। ओके, सो दिस इज अबाउट HIV एड्स का जो ट्रांसफर। नाउ व्हेन यू कंपेयर दिस विद हेपेटाइटिस बी से जब इसको कंपेयर करोगे, सो हेपेटाइटिस बी वायरस का सेरो कन्वर्जन रेट का कितना चांसेस है, हेपेटाइटिस बी का है आपका, हेपेटाइटिस बी नॉर्मली 30% तक जा सकता है, सो 6 to 30% चांसेस है, 6 to 30%। ओके, और हेपेटाइटिस सी का, हेपेटाइटिस बी वायरस एंड देर इज हेपेटाइटिस सी वायरस, सो हेपेटाइटिस सी वायरस का चांसेस कितना है, हेपेटाइटिस सी का 1 to 8% है, 1 to 8%। सो हेपेटाइटिस सी में 1 to 8% का चांसेस है, सो हेपेटाइटिस बी में 6 to 30% का चांसेस है, हेपेटाइटिस सी में 1 to 8% चांसेस। सो सी दिस ऑल क्वेश्चंस कैन बी आस्क्ड इन एग्जाम, दिस ऑल क्वेश्चंस आर आस्क्ड इन एग्जाम, सो प्लीज लिसन देम प्रॉपरली और याद कर लो, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज अबाउट व्हाट यू कॉल इट, ट्रांसफर कैसे ट्रांसफर होता है HIV AIDS। ओके, HIV AIDS कैसे ट्रांसफर होता है। नाउडेज इफ यू आर एक्सपोज टू HIV देन यू आर गिवन CR, ओके, कंबाइन एंटीरेट्रोवायरल थेरापी दिया जाता है और पोस्ट प्रोफाइलेक्सिस ट्रीटमेंट बोलते हैं उसको, पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस बोलते हैं, ठीक है, पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस PEP बोलते हैं, PEP, सो पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस। Now basically we have talked about this, that HIV is caused by retrovirus and mostly of lentivirus family. इस फैमिली में अलग अलग वायरस टाइप के वायरस हो सकते हैं, जैसे कि फेलिन, सीमियन, विस्ना वायरस, बोवाइन इम्यूनोडिफिशेंसी वायरस और इक्वाइन इन्फेक्शियस एनीमिया वायरस। सो दिस आर डिफरेंट वायरस इन लेंटीवायरस फैमिली एंड रेट्रोवायरस इज ऑल्सो वन ऑफ द वायरस फैमिली इन दिस व्हाट वी कॉल इट लेंटीवायरस। ओके, सो लेंटीवायरस में रेट्रोवायरस होता है, सो बेसिकली HIV AIDS इज अ रेट्रोवायरस ऑफ लेंटीवायरस फैमिली। ओके, नाउ HIV स्ट्रक्चर एंड जीन। सो व्हेन यू टॉक अबाउट HIV स्ट्रक्चर एंड जीन, सो इट इज़ 120 nanometer इन डायमीटर एंड जनरली स्पेरिकल, इंक्लूड्स द वायरल इनवेलॉप, प्रोटीन GP120 एंड GP41 ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन। सो व्हाट, जब हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो स्ट्रक्चर में क्या क्या होता है, सो बेसिकली यू विल हैव एन मेम्ब्रेनस
lipid bilayer layer over it, lipid bilayer, okay, and there will be obviously glycoproteins over there. So lipid bilayer, and there will be inside glycoproteins in that. So there, how you can do this, is figure ko dekh sakte ho. So ye dekho, yahan pe lipid bilayer hai. So these are the lipid bilayer, this is the lipid bilayer, and this is your core protein. So lipid bilayer के अंदर core protein होता है. core protein के ऊपर भी एक protein present होता है, इसको matrix protein बोलते हैं. So core protein के ऊपर एक protein present है, इसको ये matrix protein है, ठीक है, matrix protein. So this is matrix protein basically. अरे यार क्या net हो रहा है, speed कम हो रहा है क्या? So this is basically matrix protein. So this is matrix protein, this is lipid bilayer, okay, and this is core protein. Core protein will have capsid P24, okay, and inside core protein there will be nucleocapsids, okay, there will be nucleocapsids, and there will be RNA, this will be RNA, and obviously there will be integrase, and there will be in reverse transcription, this reverse transcription enzyme, so there will be protease enzyme, and on this what we call it matrix protein there will be studded, these proteins will be studded, GP120 and GP41, okay. So capsid contains viral RNA, genome, enzyme, Riemann transcriptase, integrase, protease, and other component from the host cell, such as tRNA lysis, which act as a primer for reverse transcriptase, okay. So now basically you need to know these things, so that include a viral envelope. So this viral envelope proteins are GP120 and GP41. GP41 is a transmembrane protein, inward is a spherical matrix form of protein 17 and a semiconical capsid formed by protein 24. So protein 24 is forming this conical capsule, so conical core protein, okay, core area, okay, and then there is a matrix protein which is known as P17. So this is basically you need to know, and the most abundant protein is this P24 is the most abundant protein. So ye must abundant protein hai. When you talk about virus ka structure, ye must abundant protein hai, P24, okay. And this is what your ELISA test detects. So this is antigen detection में जो ELISA detect करता है, ये capsid P24 ही detect करता है. Most of the diagnostic test which are used is this is done by this P24, okay. This is done by P24. Now talking about HIV genome, so let's come to the HIV genome. So HIV genome basically it is a two identical positive strands RNA. So they are two identical positive strand RNAs. Both end are LTR. So this is the end will have LTR at the both end. LTR, long terminal repeats will be present, and obviously this long terminal repeats LTR, they consist cis regulated sequence that control the expression of provirus. Okay, so the जो कि virus का जो भी translation transcription जो शुरू होना है या जो भी virus का moment शुरू होना, वो LTR से शुरू होता है, and has promoters and enhancers. So this region will have a promoter and it have promoter and it have enhancers, and they contain negative regulatory regions and contains regulator. So promoter and enhancer, so this is a region from where genomic reactions start in case of HIV, okay. Sequence between LTR encodes at least 9, so in between these two LTRs, दो एक LTRs इधर होता है, एक LTR इधर है और एक LTR इधर है. सो दो LTR के बीच में देर आर ऑल टुगेदर एट लीस्ट 9 प्रोटीन्स विच आर इनकोडेड, ओके, देर आर 9 प्रोटीन्स विच आर इनकोडेड, एंड दे आर दिस 9 प्रोटीन्स आर डिवाइड इनटू 3 डिफरेंट पार्ट्स. सो दिस 9 प्रोटीन्स को फिर 3 डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है, ओके. सो बेसिकली स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स दे आर नॉन, फर्स्ट इज स्ट्रक्चरल प्रोटीन. सो स्ट्रक्चरल प्रोटीन, सो स्ट्रक्चरल प्रोटीन में हमारे पास 3 प्रोटीन है, एक गैग जीन, एक गैग पोल जीन और एक इनव जीन, ओके. सो गैग जीन, पोल जीन एंड इनव जीन, सो दिस आर 3 टाइप्स ऑफ जीन विच कैन विच इज फॉर्मिंग स्ट्रक्चरल प्रोटीन, ओके, स्ट्रक्चरल प्रोटीन. नाउ दिस गैग जीन, इट कैन इनकोड द polymeric precursor proteins which is hydrolyzed by protease to form. So GAG P17 and P24 banayega, okay, GAG P17 and P24 banayega. Pol gene, so they encode a polymerase precursor protein that is clipped to form protease, integrase, reverse transcriptase and ribonuclease, all of which are required. So basically ye protease, integrase and reverse transcriptase pol gene bana raha hai, okay, pol gene responsible for forming protease, integrase and reverse transcriptase gene.
एंड बेसिकली इनवेलप जीन, इनवेलप में पी जी पी 120 एंड जी पी 41 ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन होता है, एंड ऑब्वियसली देर इज वन मोर पी जी पी 160, ओके, सो जी पी 160, सो दिस आर ऑल द स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स व्हेन वी टॉक अबाउट एचआईवी के, एचआईवी के उसके बारे में बात जब बात करते हैं जीन्स के बारे में, ओके, तो दे आर स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स, देन देर आर सेकंड आर रेगुलेटरी प्रोटीन, सो स्ट्रक्चरल प्रोटीन, रेगुलेटरी प्रोटीन, सो द रेगुलेटरी प्रोटीन, द प्रोटीन इनकोडेड बाय टैट जीन, सो टैट जीन इज अ रेगुलेटरी प्रोटीन, सो दिस टैट जीन कैन बाइंड टू एलटीआर टू इंक्रीज वायरल ट्रांसक्रिप्शन रेट, सो बेसिकली दिस कैन, दिस इज बेसिकली दिस इंक्रीज द वायरल ट्रांसक्रिप्शन रेट, वायरल ट्रांसक्रिप्शन रेट को बढ़ाता है, एंड देन देर इज अ रिवर्स जीन, आर ई वी जीन होता है, ओके, सो दिस टैट जीन इज द टैट जीन इज अ ट्रांस एक्टिवेटर जीन, सो ट्रांस एक्टिवेटर ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, सो ट्रांस एक्टिवेटर जीन होता है, और देर इज ऑब्वियसली आर ई वी जीन होता है, इट इनकोड्स फॉर सिस एक्टिवेटर दैट कैन एक्ट ऑन द सिस एक्टिंग सप्रेशन सिक्वेंस सी आर एस इन एनवेलप एंड गैग टू इनहेंस द एक्सप्रेशन ऑफ गैग एंड इन, सो रिव जीन इज बेसिकली हेल्पिंग गैग एंड इन वी जीन, सो इनको हेल्प कर रहा है रिव जीन, ओके. Now there are another accessory protein genes. So structural protein genes, हमारे पास तीन जीन हो गए, structural protein gene, then we have regulatory protein gene, and then we have accessory regulatory gene. So accessory में we have different type of genes like NEF, NEF gene, VIF gene, BPU gene. Okay, so this all have different function like NEF gene. Okay, this will this encodes protein P27 which negatively regulates the expression of HIV-8. So this will negatively regulate expression of HIV-8 and it encodes for P27. VIF gene may affect the free HIV infectivity, viral production and in vivo transmission. So VIF gene will obviously affect free HIV infectivity, viral production, so virus production and in vivo transmission. BPU gene is a unique to HIV-1 and is essential. So BPU is basically unique to HIV-1. So in HIV-2, in place of BPU, you will have BPX gene, okay? So in HIV-2, in place of BPU, you will have BPX gene. So BPU is a unique for HIV-1 and is essential for essential replication of HIV and assembly and maturation of viron, okay? Now, what you need to know is basically there are some structural proteins and accessory proteins, okay? Structural protein and accessory proteins, and basically there are three structural proteins which you need to know is GAG, POL and INV. So there are three structural proteins and those are most importantly structural proteins, and other are all accessory proteins. So they can be accessory proteins, regulatory proteins and accessory regulatory protein, or you could call them accessory proteins, okay? So all are accessory proteins. So now this figure basically will clarify you more about this thing, and is a very easy thing. So the RNA obviously it will have both side, it is having LTR, okay? So दोनों तरफ LTR है, and there are different these three genes. So these three genes are the structural genes, और बाकी के जितने भी genes दिख रहे हैं they are those accessory genes, okay? These three genes are the main structural genes. So this is basically a GAG gene, this is a GAG gene, and this is a POL gene. So this is GAG gene, and this is a POL gene, and this is a envelop gene, okay? So envelop gene. So envelop gene basically ये envelop proteins बनाएगा. So basically GP160 envelop protein, okay? And they will form GP120 and GP41 transmembrane protein बनाएगा, okay? What do this GP120 do? So GP120 life cycle of virus में अभी पढ़ेंगे कि GP120 is essential जो कि fusion करवाता है, ठीक है? So GP120 it will mediate CD4 and chemokine receptor binding while GP41 will mediate fusion, and these are the critical glycoproteins in case of इनवेलप के हैं, तो इनवेलप के प्रोटीन्स ग्लाइकोप्रोटीन्स के अगेंस्ट ही ज़्यादातर एंटीबॉडी फॉर्म होता है, और जो भी फाइट हो रहा है फाइट इज ऑल विद दिस इनवेलप ग्लाइकोप्रोटीन्स, ओके, एंड ऑब्वियसली दे आर रेस्पॉन्सिबल. सो GP20 है वो CD4 से बाइंड कराने में हेल्प करेगा, और GD41 है जो सेल मेम्ब्रेन के अंदर जाने में हेल्प करेगा, ओके. सो दिस इज इम्पोर्टेंटली विल रीड अ रिव. सो इट ऑल्सो कंटेन RNA रेस्पॉन्स एलिमेंट RRE दैट बाइंड्स टू RAB. सो ये RAB के साथ बाइंड करता है. नाउ बेसिकली दिस इज अबाउट इनवेलप. सो दिस ऑल आर देन अदर आर ये जो भी प्रेजेंट है, जैसे VIF है, BPU है, BPU है जो कि भी HIV-1 में प्रेजेंट होता है, HIV-2 में नहीं होता है, और NEF है,
ये सब एसेसरी प्रोटीन्स है, ओके, दिस एसेसरी प्रोटीन. सो लाइक व्हाट VIF डू, सो वायरल इन्फेक्टिविटी फैक्टर, VIF इज वायरल इन्फेक्टिविटी फैक्टर P23 से एसोसिएटेड. सो वायरल इन्फेक्टिव फैक्टर ये क्या हुआ, ये बाद में डेवलप हुआ है वायरस के अंदर. सो इट विल ओवरकम द इनहिबिटरी इफेक्ट ऑफ एपोबैक 3 का इनहिबिटर को ओवरकम करता है ये. सो बेसिकली एपोबैक 3 के बारे में अभी हम पढ़ेंगे. एपोबैक 3 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वायरस को सर्व, वायरस इट इज अ नेचुरल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म इन आवर बॉडी, जो वायरस कैसे उसको ओवरराउट कर रहा है, ओवर रूल कर रहा है विथ हेल्प ऑफ VIF. ओके, सो एंड हैंस प्रिवेंटिंग हाइपर म्यूटेशन एंड वायरल DNA डिग्रेडेशन नहीं होने देता ये VIF. सो वायरल इन्फेक्टिविटी फैक्टर. देन देर अनदर फैक्टर वायरल VPU फैक्टर. सो VPU व्हाट इट डज, इट प्रमोट CD4 डिग्रेडेशन एंड इंड्यूस वायरल रिलीजेज. सो CD4 डिग्रेडेशन कराएगा और वायरल रिलीज को इंड्यूस कराएगा. ओवरकम कम इनहिबिटरी इफेक्ट ऑफ टेथेरिन. सो अभी हम पढ़ेंगे टेथेरिन के इनहिबिटरी इफेक्ट को भी ओवरकम करता है VPU. सो टेथेरिन इज ऑल्सो प्रोवाइडिंग अस द बेनिफिशियल इफेक्ट, या वायरस से इफेक्ट, वायरस के अगेंस्ट में एक्ट करता है. सो VPU वायरस ने क्या कर दिया, VPU बना दिया. सो वो VPU क्या करेगा, इसके इनहिबिटरी इफेक्ट को हटा देता है, टेथेरिन के इफेक्ट को हटा देता है. इसी तरह VIF ने भी एपोबैक 3 के अगेंस्ट में काम करता है, वायरस ने VIF बना दिया. ओके, सो VIF बना दिया. सो वायरल इनकैप्सुलेस में वायरस का जो इनकैप्सूल है उसमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी आती है और बहुत जल्दी डाइवर्सिटी आ जाती है. सी दिस VIF और VPU वे बाद में डेवलप किया वायरस ने, जब उसको पता चला कि मैं ऐसे बच सकता हूँ और ये ह्यूमन बॉडी के अंदर एपोबैक 3 प्रेजेंट है जो कि मुझे मार सकता है. तो उससे बचने के लिए इट मैन्युफैक्चर्ड VIF. सो देन देर इज अनदर नेगेटिव इफेक्टर, NEF नेगेटिव इफेक्टर. सो P27 इट प्रोमोट डाउन रेगुलेशन ऑफ सर्फेस CD4 एंड MHC1 एक्सप्रेशन. सो ऑब्वियसली इट रिजल्ट इन डाउन रेगुलेशन ऑफ CD4 एंड MHC1 एंड हैंस ब्लॉक एपोप्टोसिस, इनहेंस वायरल एक्टिविटी, अल्टर्स स्टेट ऑफ सेलुलर एक्टिवेशन एंड प्रोग्रेशन टू डिजीज स्लोड सिग्निफिकेंटली इन एब्सेंस ऑफ NEF. अगर NEF नहीं है तो बेसिकली डिजीज भी बहुत स्लो है. सो NEF क्या कर रहा है, ये नेगेटिव इफेक्टर है, ये क्या कर रहा है, ये बेसिकली CD4 और MHC एक्सप्रेशन को रेगुलेट कर रहा है, एपोप्टोसिस को ब्लॉक कर रहा है और वायरस एक्टिविटी को इनहेंस कर रहा है. ठीक है, तो ये नहीं है तो वायरस एक्टिविटी इनहेंस नहीं होता है. एंड देन यू हैव LTR. सो LTR में हमें पता है कि इसमें प्रोमोटर एंड इनहेंसर रीजन होते हैं. दिस इज द रीजन जहाँ से ट्रांसक्रिप्शन शुरू होता है. ओके, एंड ऑब्वियसली इट विल रिलीज NF-kappa-beta, NF-kb फैक्टर नहीं रिलीज करता है ये. ऑब्वियसली ये LTR रिलीज करता है NF-kb, एंड विद दैट NF-kb ऑब्वियसली योर मोस्ट ऑफ द इफेक्ट्स ऑकर बाय दैट NF-kb फैक्टर. ओके, सो दिस इज यू नीड टू नो अबाउट LTR रिसेप्टर. एंड देन नाउ यू हैव गैग बेसिकली गैग है, गैग इंपॉर्टेंट है, तो गैग के बारे में जानना जरूरी है. सो व्हाट डज दिस गैग डू, सो बेसिकली इट्स अ पोली प्रोटीन प्रोसेस बाय PRM मैट्रिक्स. सो बेसिकली मैट्रिक्स मेटालोप्रोटीन P17 बनता है इससे, कैप्सिड प्रोटीन P27 बनेगा इससे, न्यूक्लियोकैप्साइड प्रोटीन P7 बनेगा इससे. सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट गैग. ओके, दिस ऑल आर गैग का इंपॉर्टेंट थिंग है. एंड ऑल्सो इट रेगुलेट्स द टर्मिनल स्ट्रेन इन वायरस बर्डिंग थ्रू इंटरेक्शन विद TSG1. सो वायरस वायरल बर्डिंग में भी हेल्प करेगा ये. सो दिस आर ऑल इंपॉर्टेंट थिंग्स अबाउट गैग. देन यू हैव पोलीमरेज. सो वी नो पोलीमरेज इट विल इनकोड फॉर वैरायटी ऑफ वायरल इंजाइम्स. सो ये सारा इंजाइम्स बनाने के हेल्प करता है. सो प्रोटीएज बनाने हेल्प करेगा, RNAs बनाने हेल्प करेगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज बनाने हेल्प करेगा. सो मोस्ट ऑफ द इंजाइम आर फॉर्म बाय दिस व्हाट यू कॉल इट पोल पोलीमरेज. देन यू हैव VPR. सो VPR होता है वायरल प्रोटीन R. सो वायरल प्रोटीन R, सो दिस इज P15 होता है, प्रोमोट G2 सेल साइकिल अरेस्ट एंड फैसिलेट HIV इन्फेक्शन ऑफ मैक्रोफेजेस. सो VPR विल हेल्प HIV इन्फेक्शन ऑफ मैक्रोफेजेस. देन यू हैव REV इज रेगुलेटर ऑफ वायर जीन एक्सप्रेशन. सो ऑब्वियसली REV विल बाइंड टू RRE, इनहिबिट वायरल इन RNA स्प्लाइसिंग एंड प्रोमोट और न्यूक्लियर एक्सपोर्ट ऑफ इनकम्प्लीटली स्पाइड वायरस NA. सो वी हैव REV जीन ऑल्सो, एंड देन वी हैव TAT जीन. वी हैव टॉक्ड अबाउट दिस ट्रांसक्रिप्शनल एक्टिवेटर. सो बाइंड्स टू TR इन प्रेजेंस ऑफ होस्ट साइक्लिन T1 एंड CK19 इनहेंस RNA पॉलीमरेज टू इलोंगेशन ऑन द वायरल DNA टेम्पलेट. सो ट्रांसक्रिप्शनल एक्टिवेटर भी होते हैं. सो देर आर डिफरेंट फैक्टर्स, डिफरेंट जीन्स विच आर प्रेजेंट इन द जीनोमिक मॉडल ऑफ
वायरस एंड ऑब्वियसली यू कैन सी डिफरेंट दिस डिफरेंट जीन्स एंड दे हैव डिफरेंट फंक्शन. सो यू नीड टू रिमेंबर ऑल दिस लिटिल बिट, अल्लाह थोड़ा थोड़ा याद करना पड़ेगा. ओके, नाउ लेट्स कम टू द क्लासिफिकेशन ऑफ एच आई वी. सो दिस वॉज द जीनोमिक आर्किटेक्चर ऑफ एच आई वी. नाउ एच आई वी बेसिकली दे आर क्लासीफाइड इन टू टू पार्ट. वन इज एच आई वी वन एंड एच आई वी टू. एच आई वी वन इज हाईली टॉक्सिक and highly contagious and is cause of main HIV infection worldwide. So HIV is the most common pathogenic strain of the virus. So it is the most common pathogenic strain of virus, HIV. Okay, it's a highly toxic and it is a highly contagious. And HIV 2 is low toxicity with low infectivity, and the transmission capacity of HIV is relatively poor and mainly limited to West Africa. HIV 2, okay. So we also have, India also have high amount of HIV 2. But HIV 1 originates from chimpanzee. So HIV 1 is originating from chimpanzee and HIV 2 is originating from white colored macaque. Okay, HIV is originating from chimpanzee and HIV 2 is originating from white colored macaque. They are originating from white colored macaque. Okay, now HIV, you need to remember one more point. HIV is divided into four groups. Okay, so four groups, M groups, outside group, neither M, neither O group. So this M group are the most common form of group found in all over the world. So the most common group found is M group. So which of the following is most commonly found? They can ask you M, N, O, P. So it's M group which is found in the most. And again, this M group is divided into different subtypes, but we are not concerned with that much of subtypes. But you need to remember one thing, that Type C subtype of M group, so type C subtype of M group in HIV 1 is a very fast spreading clad worldwide. So it is the fastest spreading. So type C is fastest spreading clad. So type C is the fastest spreading clad in the world, all over the world. And basically in India also, this is found, clad C is found in India also, type C clad. So type C is the fastest spreading clad worldwide and type C is found in max in India also. So you need to remember this line. Okay, now what are the effect of immune dysfunction? So mainly in immune dysfunction, basically the cells affected are dendritic cells, macrophages, B cells and T cells. Okay, and then the other most important cells in the T cells affected are CD4 positive T cells and CD8 positive T cells, but morely we are talking about CD4 positive T cells are mainly affected by in HIV infection. Now coming to the life cycle of this virus. So basically this life cycle, you need to understand the life cycle of HIV very very importantly. So HIV ka jab life cycle ka hum baat karte hain, to HIV basically by now we know there are envelope protein GP120 and GP41. So they are critical hote hain, wahi critical hote hain, and they are basically those which take part in must ye life cycle mein jo take part karte hain. So they are the most critical point on the point of view of life cycle. So wahi critical hote hain and they are the most important in the point of life cycle ke point of view se they are the most important one. Okay, so now what you need to know about life cycle, basically you need to know that in life cycle, so first thing which happen in life cycle is basically, you know this is a virus, ये एक virus है, इसके ऊपर GP41 और GP21 ये दोनों हो गए envelope protein. ओके, ये दोनों envelope protein हो गए GP41 and GP21. So the first thing which happen here is that GP120 जो होता है, it binds with the CD4. So ये CD4 से bind करेगा. ओके, so the first thing is GP120 envelope glycoprotein, it binds with the CD4 molecule. So सबसे पहले CD4 molecule से bind कर रहा है. Now what happen, now this CD4 molecule से जब ये bind करता है, there will be, so GP120 CD4 binding, there will be a conformational change resulting. So resultingly conformational change बनता है. So there will be a conformational change in GP120. So GP120 में conformational change होगा, यानी obviously CD4 will give signal to GP120 that you bring about some conformational change so that you can bind to another receptor, that is CCR5. So it can bind with CCR5 or CXCR4. So या तो उन receptor से bind कर सके. Okay, so basically the second thing is formation of new recognition site
ऑन GP120 फॉर CCR5 एंड CXCR5. सो CXCR5 और CCR5 के साथ ये बाइंड कर सके ऐसा बनाया जाता है. सो फॉर्मेशन ऑफ न्यू रिकॉग्नाइजेशन साइट बनाई जाती है. ओके, सो न्यू रिकॉग्नाइजेशन साइट बना दिया. कन्फर्मेशनल GP120 में कन्फर्मेशनल बंद चेंज हो गया. वो कन्फर्मेशनल चेंज क्या करेगा? इट विल फॉर्म न्यू रिकॉग्नाइजेशन साइट फॉर GP120 फॉर CCR5 एंड CXCR5 रिसेप्टर्स. ओके, नाउ दिस चेंज, दिस कंबाइनिंग ऑफ विथ CCR5 एंड CXR5, ये इट विल, व्हाट विल डू, इट विल इंड्यूस कन्फर्मेशनल चेंज इन GP41. अब GP41 जो है, GP41 में कन्फर्मेशनल चेंजेस आ जाएगा. सो GP41 विल रिजल्ट इन कन्फर्मेशनल चेंजेस. एंड हैंस अब क्या करेगा, जब GP41 में कन्फर्मेशनल चेंज आएगा, सो बेसिकली व्हाट विल हैपन, GP41 विल अंडरगो कन्फर्मेशनल चेंज एंड देन देर विल बी एक्सपोजर ऑफ फ्यूजन पैप्टाइड एट टिप ऑफ GP41. सो GP41 से क्या होगा, एक फ्यूजन पैप्टाइड निकलेगा. ये सपोज मेम्ब्रेन है तो वो फ्यूजन पैप्टाइड क्या करेगा, मेम्ब्रेन के अंदर जाके इंसर्ट हो जाएगा सेल मेम्ब्रेन के अंदर. ओके, टी या मैक्रोफेजेस के किसी भी सेल मेम्ब्रेन के अंदर जा जाएगा और वहाँ पे फ्यूजन कर लेगा. ओके, सो नाउ द वायरस अंडरगो फ्यूजन विद द होस्ट सेल. सो बेसिकली द दिस GP41 इट विल एक्सपोज अ फ्यूजन प्रोटीन एट द टिप एंड हैंस देर विल बी सेल इंसर्ट, दिस विल इंसर्ट इन द सेल मेम्ब्रेन ऑफ टी एंड बी एम मैक्रोफेजेस एंड फ्यूजन ऑफ वायरस विद द होस्ट सेल एंड देर विल बी फ्यूज, वायरस का होस्ट सेल के साथ फ्यूजन हो जाएगा. सो दिस इज बेसिकली प्राइमरी मैकानिज्म. ओके, GP41 मेम्ब्रेन पेनिट्रेशन. ओके, सो बेसिकली GP120 कन्फर्मेशनल चेंज हो गया, GP मेम्ब्रेन 41 में चेंजेस आ गए, ये मेम्ब्रेन पेनिट्रेट करेगा अब GP41 का. ये देखो, ये एक फ्यूजन पेप्टाइड बना रहा है तो ये फ्यूजन कर रहा है और ये फ्यूजन करके अब क्या होगा, मेम्ब्रेन फ्यूजन हो जाएगा. फ्यूजन ऑफ HIV मेम्ब्रेन विद होस्ट सेल मेम्ब्रेन, एंट्री ऑफ वायरल जीनोम. सो वायरल जीनोम को अंदर धकेल दिया जाएगा. ठीक है, फ्यूजन मेम्ब्रेन के साथ फ्यूजन हो गया है. अब मेम्ब्रेन के साथ फ्यूजन होने के बाद नाउ द वायरस शुड बेसिकली, तो जो कि एलिमेंट आ गया वायरस, अब अपने आप को डिवाइड करना चाहेगा. आरएनए मटेरियल तो चला गया सेल के अंदर, लेकिन आरएनए मटेरियल अब वायरस क्या करेगा, अपने आप को डिवाइड करेगा. वायरस विल स्टार्ट डिवाइडिंग इटसेल्फ. सो ये क्या करेगा, इट विल रिजल्ट इन अनकोटिंग ऑफ कैप्सिड प्रोटीन सेल इनिशिएशन. सो क्या करेगा, अब जो कैप्सिड प्रोटीन्स है, कैप्सिड प्रोटीन्स को अनकोट करने लग जाएगा. ओके, मैट्रिक्स प्रोटीन्स को हटाने लग जाएगा और कैप्सिड प्रोटीन को अनकोटिंग कर लग जाएगा. और ये कौन कर रहा है, ये कौन फैसिलेट करता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम फैसिलेट करता है. देन इट विल रिजल्ट इनटू फॉर्मेशन ऑफ प्री इंटीग्रेशन कम्प्लेक्स. और प्री इंटीग्रेशन कम्प्लेक्स बना लेगा. प्री इंटीग्रेशन कम्प्लेक्स इज नथिंग बट इट्स अ कम्प्लेक्स जो वायरस का बनता है, कॉम्बिनेशन ऑफ RNA, इंटीग्रेज, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, इन सब का कॉम्बिनेशन जो बनता है. सो बेसिकली दैट इज, दिस कॉम्बिनेशन इज प्री इंटीग्रेज कम्प्लेक्स. प्री इंटीग्रेज कम्प्लेक्स बनाना शुरू कर देगा. सो नाउ व्हाट डू यू देन, ऑब्वियसली विद द हेल्प ऑफ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ये प्रो डबल स्टैंडर्ड प्रो वायरल DNA बना लेंगे. डबल स्टैंडर्ड प्रो वायरल DNA बना लेंगे. सो रिमेंबर, इन क्विंसेंट टी सेल्स HIV कम्प्लीमेंट्री DNA. सो जो ये बन रहा है, ये कम्प्लीमेंट्री DNA इट रिमेंस इन साइटोप्लाज्म इन अ लीनियर एपिजोम फॉर्म. सो ये साइटोप्लाज्म में भी रह सकता है, लीनियर एपिजोम फॉर्म में साइटोप्लाज्म में रह सकता है. सो दैट इज अनदर थिंग यू नीड टू रिमेंबर. ओके, नाउ सो दिस बेसिकली, नाउ दिस फिगर, यहाँ पे हमारा क्या हो गया, फ्यूजन हो गया. ये सो फ्यूजन हो गया, ये फिगर और बेटर संभाला. ये CD4 रिसेप्टर है, ये केमोकाइन रिसेप्टर्स हैं. ओके यार, यहाँ पे हमारा GP41 के थ्रू फ्यूजन हो गया. फ्यूजन होके बाद ये जो HIV RNA जीनोम है अलॉन्ग विद रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज यहाँ पे आ गया, ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज आ गया. सो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इसको क्या करेगा, इस कॉम्प्लीमेंट्री DNA बना लेगा. नाउ दिस कॉम्प्लीमेंट्री DNA इज इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेशन ऑफ प्रीवियस प्रो वायरस इनटू द होस्ट सेल. सो अभी होस्ट सेल में आ गया, होस्ट सेल में अब ये होस्ट DNA के साथ, DNA क्रोमोजम के साथ इंटीग्रेज हो जाएगा. सो नाउ दिस बेसिकली द वायरस विल बी इंटीग्रेटेड इन टू द होस्ट क्रोमोजम, होस्ट क्रोमोजम के साथ इंटीग्रेज हो जाएगा. ओके, सो दैट इज बेसिकली योर नेक्स्ट स्टेप. ठीक है, एंड नाउ आफ्टर दिस इंटीग्रेटेड, सो देर विल बी अगेन रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज. रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेड होने के बाद HIV RNA ट्रांसक्रिप्शन हो जाता है एंड दैट HIV RNA विल देन ऑब्वियसली फॉर्म HIV कोर स्ट्रक्चर्स एंड न्यू HIV आर फॉर्म एंड दिस साइकिल विल गो ऑन. ये साइकिल चलती ही रहेगी. ओके, वायरस रिलीज की ये साइकिल चलती ही रहेगी.
नाउ व्हाट इज द फेथ ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए. सो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए सो प्रोवायरल डीएनए इंटीग्रेज इनटू द होस्ट सेल क्रोमोजोम. सो होस्ट सेल क्रोमोजोम में इंटीग्रेज हो जाएगा बाय द हेल्प ऑफ द एंजाइम इंटीग्रेज. एंड देन इट कैन हैपन, टू थिंग्स कैन हैपन. वन, आइदर इट कैन रिमेन लेटेंट ओवर देयर. सो ये लेटेंट हो सकता है विदाउट इन्फेक्शन करे, वहाँ पर बैठा रह सकता है, या इट मैनिफेस्ट वायरल लेवल ऑफ जीन एक्सप्रेशन. ये वायरल लेवल का करेगा. नाउ बेसिकली ये लेटेंट में फेज में होगा, ज़्यादातर लेटेंट फेज में ही जाता है. सो इट विल गो इन द लेटेंट फेज. नाउ फॉर द लेटेंट फेज को एक्टिवेट होने के लिए यू नीड अ मैकेनिज्म दैट इज सेलुलर एक्टिवेशन. अब सेलुलर एक्टिवेशन होना जरूरी है. सो सेलुलर एक्टिवेशन क्या करेगा, सेलुलर एक्शन देर इज ट्रांसक्रिप्शन और अप रेगुलेशन ऑफ एनएफ कप्पा बी, विच दैन दिस एनएफ कप्पा बी विल स्टिमुलेट इंटरल्यूकिन 2 एंड देन देर विल बी ट्रांसलेशन एंड देन देर विल बी प्रोटीन मॉडिफिकेशन. प्रोटीन मॉडिफिकेशन विल ऑकर बाय ग्लाइकोसाइलेशन, मेरिस्टोलाइलेशन, फॉस्फोराइलेशन एंड क्लीवेज. एंड देन फाइनली देर विल बी बर्डिंग और बर्डिंग विल बी सीन इन द स्किन एंड इनवेलॉप इज फॉर्म्ड अगेन. ओके, सो इनवेलॉप इज फॉर्म अगेन एंड द सेम प्रोसेस goes again and again and again and that is the life cycle of a virus. So life cycle of virus basically fusion से शुरू होता है जो कि GP120 के help से होता है और GP41 उसके hook जैसा बनाता है inner membrane के अंदर जाके. So that is called as fusion. So वो fusion से होता है इसका life cycle का शुरू and budding से end होता है. Budding last में budding होता है इनका. So this is picture again showing same thing. यूजर्स रिविजन दैट कि ये GP120 है, पहले CD4 से बाइंड करेगा. ओके, सो बाइंडिंग एंड फ्यूजन ऑफ द होस्ट सेल हो गया पहले सेज में. अब ये GP120 या GP41 भी एक्टिवेट हो जाएगा और ये बाइंड करता है रिसेप्टर से. HIV RNA रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इंटीग्रेज एंड अदर वायरल प्रोटीन इंटर्स द होस्ट सेल. होस्ट सेल में अब एंटर हो गए RNA और सब. सो प्री इंटीग्रेशन कम्प्लेक्स, इसको प्री इंटीग्रेशन कम्प्लेक्स बोलते हैं. एंड दिस प्री इंटीग्रेशन कम्प्लेक्स नाउ विल रिजल्ट इन इट विल रिजल्ट वायरल RNA रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंड हैंस द इंटीग्रेज एंड वायरल DNA they will be activated and host DNA, they will affect the host DNA. okay, and then finally they will form the new viral DNA. New viral RNAs and again they will come out. This viral RNA will come out and again they will just form a mature HIV बना देते हैं. तो ऐसे बहुत सारा प्रोग्राम चलता रहता है इनमें. सो दे विल गो ऑन फॉर्मिंग दिस साइकिल को बनाते रहेंगे एंड दिस साइकिल विल गो ऑन वर्किंग. ओके, सो नाउ ऐसा नहीं है कि वायरस ने अटैक कर लिया तो आपके पास कुछ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म नहीं है. योर बॉडी हैव अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म. ओके, योर बॉडी हैज अ प्रोटेक्टिव. सो बेसिकली ये जो रेप्लिकेशन साइकिल में जो प्रोसेस हो रहे हैं, देर आर लॉट ऑफ प्लेसेस वेयर द वायरस इज वनरेबल, वेयर द वायरस इज वनरेबल और द वायरस कैन बी किल्ड इटसेल्फ. ओके, सो सेम टाइम इट्स बट द वायरस, लेकिन वायरस भी बड़ा चालाक है. एंड ऑब्वियसली वी नो दैट द इनवेलप प्रोटीन दे हैव बेरीड ह्यूज डाइवर्सिटी. सो अपने आप में वो नई चीज डेवलप कर लेता है ताकि इट कैन स्केप दैट थिंग, स्केप दैट प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म. सो देर आर डिफरेंट प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म इन केस ऑफ HIV के अंदर में बहुत सारे प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होते हैं. जैसे फर्स्ट इज TRIM5α. सो दिस TRIM5α इज अ साइटोप्लाज्मिक प्रोटीन 5α. सो TRIM5α इज अ बेसिकली साइटोप्लाज्मिक प्रोटीन 5α. एंड रिमेंबर, वायरस को मारना, काटना, पीटना, जो कुछ भी करना है बॉडी साइटोप्लाज्म में कर लेती. वंस ये न्यूक्लियस में चला गया, यू कांट किल दैट अनलेस एंड ऑनली यू डिस्ट्रॉय द सेल. यू से यू कैन डिस्ट्रॉय द सेल बट यू कैनॉट किल दैट वायरस वंस इट हैज़ गॉन इन टू योर बेसिकली न्यूक्लियस. क्योंकि ये वहाँ पे लेटेंट फेज में मिल सकता है, न्यूक्लियस में लेटेंट फेज में मिल सकता है और पता भी नहीं चलता कि है कि नहीं. ओके, सो बेसिकली दिस TRIM5α इज अ होस्ट रेस्ट्रिक्शन फैक्टर एंड इंटरेक्ट्स विद द रेट्रोवायरल कैप्सिड. सो TRIM5α इट इंटरेक्ट विद द रेट्रोवायरल कैप्सिड के साथ इंटरेक्ट करेगा एंड कॉजेज प्री मैच्योर असेंबली. सो ये प्री मैच्योर असेंबली कराएगा साइटोप्लाज्म में. जो वायरस एंटर हुआ है, जो वायरस एंटर होता है उसको प्रीमैच्योरली डिसेंबल कर देगा. ओके, डिसेंबल कर देगा अगर TRIM5 कर देगा उसको. ठीक है, हैंस एंड दिस डिसेंबल प्रोसेस विल इंड्यूस इननेट इम्यून रेस्पॉन्स. ये इननेट इम्यून रेस्पॉन्स बनाएगा. बट रिमेंबर, ये वीक बॉन्ड फॉर्मेशन है, इसमें बहुत वीक है TRIM5 का. ओके, रेस्ट्रिक्शन इतना काम, अच्छा काम नहीं कर पाता है. ओके, सो TRIM5α इज वन ऑफ द प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म विच इज साइटोप्लाज्मिक प्रोटीन. ये क्या करेगा, ट्रिमिंग कर देगा वो जो वायरस होगा,
और रेट्रोवायरस कैप्सिड के साथ ट्रिमिंग कर देगा एंड डिसेंबल कर देगा, जो वायरस को है वो डिसेंबल कर देगा, बट दैट एंड इट विल इंड्यूस इननेट इम्यूनिटी, बट दैट वॉन्ट वर्क दैट मच, क्योंकि ये बहुत वीक बॉन्ड बनाता है एंड दैट सो हैंस इट कैनॉट वर्क दैट मच. देन यू हैव एपोबैक थ्री. सो एपोबैक थ्री, वी हैव टॉक्ट अबाउट एपोबैक थ्री. सो एपोबैक थ्री इज ऑल्सो अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म इन योर बॉडी. सो ये क्या है, ये एक एपोलाइपोप्रोटीन है, बी एम आर एन ए एडिटिंग इंजाइम. सो एपोलाइपोप्रोटीन बी एम आर एन ए एडिटिंग इंजाइम है ये. सो पॉलीपेप्टाइड लाइक थ्री, पॉलीपेप्टाइड लाइक थ्री भी बोलते हैं ये, या ये एक एपोलाइपोप्रोटीन है जो कि बी एम आर एन ए को एडिटिंग करता है. सो बी एम आर एन ए एडिटिंग एंजाइम है. इट इनहिबिट्स प्रोग्रेशन ऑफ वायरस इन्फेक्शन आफ्टर इंटरिंग सेल एंड प्रायर. सो सेल, जब वायरस सेल के अंदर घुस जाता है तो ये ऑब्वियसली वायरस को प्रोग्रेशन होने नहीं देता, एपोबैक थ्री प्रोग्रेशन होने नहीं देता, बट ये काम भी न्यूक्लियस से पहले ही होता है. ओके तो ये क्या करेगा, इट इंटर्स टू सिग्नल सिंगल माइनस स्ट्रैंड डीएनए इंटरमीडिएट में एंटर होता है. ये वायरल सिस्टीडिन को डीएनिमिनेट कर देता है. व्हाट इट विल डू, इट विल डीएनिमिनेट द वायरल सिस्टीन एंड हैंस इन दिस वायरल सिस्टीन इज डीएनिमिनेटेड. सो दिस विल रिजल्ट इन टू हाइपर म्यूटेशन ऑफ रेट्रोवायरल जीनम एंड वायरल, सो रेट्रोवायरल जीनम का हाइपर म्यूटेशन हो जाता है एंड सॉरी रिजल्ट हाइपर म्यूटेशन ऑफ रेट्रोवायरल जीनम का कर देता है. सो बेसिकली दिस इज मेन मैकेनिज्म जैसे कि वायरस बैक थ्री को काम नहीं कर रहा है. ठीक है, सो वायरल सिस्टीडिन को वो कर देता है. नाउ सी एपोक्सी बी बैक थ्री क्या करेगा, ये डीएनए स्ट्रैंड में जाएगा और डीएनिमिनेट कर देगा वायरल सिस्टीडिन को, और वायरल सिस्टीडिन को डीएनिमिनेट कर देगा और ऑब्वियसली हाइपर म्यूटेशन कर देगा रेट्रोवायरल जीनोम में, और इसकी वजह से वो वायरस वीक हो जाएगा. दैट वायरस विल बी वीक एंड इट कैनॉट रेप्लीकेट. ओके सो रेप्लीकेट, सो वायरस इट इज़ अ वेरी क्लेवर थिंग, वो समझ गया कि एपोबैक थ्री है बॉडी में जो ये सब मुझे मारने का काम कर रहा है. एपोबैक है एक बॉडी में, वायरस ने समझ गया कि भाई साहब एक एपोबैक थ्री है, एक पुलिस वाला है जो अब आप अगर हेलमेट बिना चलाए मोटरसाइकिल चलाते हो तो आपको नॉर्मली आपको पता होता है कि इस जगह पे नॉर्मली हमेशा एक पुलिस वाला बैठता है, तो वहाँ पे आप कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाते हो, यू डू समथिंग. सो बेसिकली यहाँ भी वही है, भाई साहब एपोबैक थ्री है बॉडी में जो मुझे मार रहा है, जो बेसिकली मेरे प्रोग्रेशन को इनहिबिट कर रहा है ना, जो मेरे वायरल सिस्टीडिन को बनाने से हेल्प कर रहा है. तो व्हाट ए वायरस, क्या वायरस क्या करेगा, वायरस वायरल सिस्टीडिन बनाने के दूसरे प्रोसीडर ढूंढेगा, या ये कुछ ऐसा बना लेगा, ऐसी चीज़ बना लेगा ताकि ये क्या होगा कि ये इसको एपोबैक को हटा दे, एपोबैक को हटा दे. सो वायरस डेवलप VIF. ओके वायरस ने क्या किया, तो VIF डेवलप कर लिया, वायरस ने VIF डेवलप कर लिया. एंड ये VIF ने क्या कर दिया, तो VIF बेसिकली वायरल इनहिबिटिंग फैक्टर. सो ये क्या कर दिया, ये प्रोटियोजोमल डिग्रेडेशन करता है, यूबीक्विटिनाइजेशन कर देता है. यूबीक्विटिनाइन के हेल्प से एपोबैक थ्री को प्रोटियोजोम डिग्रेड कर दिया, यूबीक्विटिनिन प्रोटियोजोम डिग्रेडेशन कर देता है एपोबैक थ्री का. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कि जब, और ये इसीलिए ये इवॉल्विंग है, HIV इवॉल्विंग है, उसका एग्जाम्पल ये VIF एसेसरी जीन है. एसेसरी जीन जो VIF है वो एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दे रहा है. ठीक है, सो नाउ अनदर प्रोटेक्शन मैकेनिज्म इज शोन बाय सैम एस डी वन. सो दिस प्रिवेंट रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन बाय डिप्लीटिंग पोल्स ऑफ डी ऑक्सी न्यूक्लियोटाइड. सो ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन नहीं होने देता, सैम एस डी वन रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन नहीं होने देता बाय डिप्लीटिंग पोल ऑफ डी ऑक्सी न्यूक्लियोटाइड. सो ये भी एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है. सो प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म के बारे में पढ़ रहे हैं, तो बेसिकली एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म आपका एपोबैक हो गया, एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म ट्रिम फाइव अल्फा हो गया, एपोबैक सी थ्री ये प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, एक सेम एस डी ऑल्सो इज अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म. सो दिस ऑल्सो इज अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म. देन वी हैव अनदर प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म दैट इज टाइप वन इंटरफेरॉन. सो ये टाइप वन इंटरफेरॉन भी एक नॉर्मली ये तो पता है हमें, इंटरफेरॉन बेसिकली एंटीवायरल होते हैं. सो HIV में क्या करेगा, इट इंड्यूसेस मिक्सो वायरस रेसिस्टेंस प्रोटीन. ओके सो MX2, सो मिक्सो वायरस रेसिस्टेंस प्रोटीन 2 बनाता है ये. सो इंटरफेरॉन 1 क्या करेगा, मिक्सो वायरस रेसिस्टेंस प्रोटीन 2 बनाएगा. एंड बेसिकली दिस इज अ रेस्ट्रिक्शन फैक्टर विच इज एसोसिएटेड विद इननेट इम्यूनिटी एंड इट विल इनहिबिट HIV1 न्यूक्लियर एंट्री में होने नहीं देगा. कौन, टाइप 1 इंटरफेरॉन. ओके टाइप 1 इंटरफेरॉन नहीं देगा. नाउ देन वी हैव ऑलरेडी टॉक अबाउट टीथेरिन. सो टीथेरिन, सो इंटरफेरन गामा इंड्यूसेस टाइप 2 ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन. सो द इंटरफेरन गामा इंड्यूस, सो दिस इज टीथेरिन इज नथिंग बट इज इंटरफेरन गामा इंड्यूस टाइप 2 ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन. सो ये बेसिकली इंटरफेरन गामा
के द्वारा किया हुआ है. सो इट विल ऑल्सो इंटरफेयर विद द वायरस डिटैचमेंट एंड बीपीयू विल काउंटर अटैक टीथेरिन. सो बीपीयू विल काउंटर अटैक टीथेरिन. सो दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट. सो टीथेरिन को काउंटर अटैक ये कर रहा है और एपोकैम को ट्रांसफर वो कौन कर रहा है, काउंटर अटैक कौन कर रहा है, एपोकैम को VIF कर रहा है. सो एपो बैक थ्री को इनकाउंटर कर रहा है VIF और VPU कर रहा है टीथेरिन को. ओके सो दिस यू नीड टू रिमेंबर, दिस कैन बी आस्क्ड इन एग्जाम समवेयर. तो ये प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है. नॉर्मली 5 टाइप्स ऑफ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म चल रहा है बॉडी में. सो 5 टाइप के प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म चल रहे हैं. ओके फर्स्ट इज ट्रिम. सो पहला ट्रिम है आपका, पहला ट्रिम है फर्स्ट वन इज ट्रिम. देन यू हैव एपोबैक 3 एंड देन यू हैव सेम एस डी 1, देन यू हैव टाइप 1 इंटरफेरॉन एंड टीथेरिन. सो नाउ इसके अलावा ऑल्सो सिंपल लॉजिक लगाओ कि यू हैव जो HIV एड्स का जो काम हो रहा है, जो लाइफ साइकिल है वो GP प्रोटीन है. GP120 प्रोटीन, उसमें कन्फॉर्मेशनल चेंज होगा है ना, जब वो CD4 से टाइप होता है. उसमें कन्फॉर्मेशनल चेंज होने के बाद, CD4 से टाई अप होने के बाद, GP प्रोटीन में जो कन्फॉर्मेशनल चेंज हो जाएगा उसके वजह से क्या होगा, उस कन्फॉर्मेशनल चेंजेस के वजह से वो GP41 में कन्फॉर्मेशनल चेंज बना देगा है ना. GP1 में कन्फॉर्मेशनल चेंज के वजह से दैट GP41 विल नाउ बाइंड टू द मेम्ब्रेन है ना. सो बेसिकली सॉरी CX जो क्या बोलते हैं केमोकाइन रिसेप्टर्स में चेंजेस लाएगा. GP21 में कन्फर्मेशनल चेंज आने के बाद केमोकाइन रिसेप्टर्स में चेंजेस लाएगा. नाउ ये केमोकाइन रिसेप्टर्स यानी कि वहाँ पे केमोकाइन रिसेप्टर है. नाउ सो ये केमोकाइन रिसेप्टर ऑब्वियसली अगर आपके बॉडी में केमोकाइंस ज़्यादा हैं या when यूर बॉडी हैव लॉट ऑफ केमोकाइंस, सो दैट केमोकाइंस विल ऑल्सो फाइट विद दिस HIV-1. सो हैंस देर इज दिस, ये जो HIV-1 का जो मैकेनिज्म है, सो देर दैट कैन बी ऑल्सो शॉट डाउन विद और दैट कैन बी ऑल्सो कंट्रोल्ड बाई केमोकाइंस. ओके सो केमोकाइंस आर ऑल्सो वन ऑफ द प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म यू कैन टेक. ओके सो केमोकाइंस क्या करेगा, केमोकाइन बेसिकली स्टेरिकली हिंडर करेगा HIV इन्फेक्शन ऑफ द सेल एंड कैन ऑक्यूपाई द HIV रिसेप्टर्स. हैंस हाई लेवल ऑफ केमोकाइन एंड इन्फ्लूज द एफिकेसी ऑफ वायरस एंड ऑब्वियसली ये हो गया. और एक और मेथड है जो पॉलीमॉर्फिज्म इन जीन इनकोडिंग CCR5. सो अगर CCR5 जीन में पॉलीमॉर्फिज्म हो जाएगा, जैसे कि कोई जीन CCR5 में डिस्ट्रक्शन है या CCR5 जीन में कुछ खराबी है किसी में, सो दैट विल प्रोटेक्ट हिम फ्रॉम HIV, वो HIV में प्रोटेक्ट करेगा है ना. सो लेकिन अगर उसी जीन का होमोजीनियस प्रेजेंट है तो प्रोटेक्ट करेगा. लेकिन सपोज अगर किसी के अंदर CCR5 रिसेप्टर में कुछ खराबी है बट वो हेट्रोजाइगस है, देन दैट पर्सन कैन गेट HIV एड्स. ओके दैट पर्सन कैन गेट HIV एड्स. सो दिस आर द केमोकाइंस बेसिकली. सो ये केमोकाइंस जैसे कि SDF ये इन रिसेप्टर्स में जाके बाइंड कर लेगा और HIV से कंपटीशन करेगा. सिमिलरली CC केमोकाइंस रैंड्स MIP-1 alpha MIP-1 beta, सो ये सब भी जाके यहाँ पे बाइंड कर लेंगे और HIV से कंपिटेट करेंगे. सो दिस इज स्टोरी ऑफ केमोकाइंस, ये केमोकाइंस की स्टोरी है. सो केमोकाइंस ऑल्सो देन हैंस टी सेल्स आर नॉट एक्टिवेटेड. ओके इफ देर आर नो दिस केमोकाइंस हियर, योर टी सेल्स इज एक्टिवेटिंग और ये GP41 यहाँ पे अंदर आ गया, GP41 अंदर आ गया है. सो नाउ हाउ HIV एड्स और हाउ मैकेनिज्म ऑफ CD4+ टी सेल लॉस इन HIV इन्फेक्शन. सो HIV इन्फेक्शन में कैसे CD4 टी सेल लॉस होते हैं, सो बस एक प्रोसेस हो सकता है, साइटोपैथिक इफेक्ट से हो सकता है. सो एक साइटोपैथिक इफेक्ट से मर रहे हैं. साइटोपैथिक इफेक्ट इज दैट इज अपना ही खुद का इफेक्ट. ओके वायरस ने CD4 सेल्स को एक्टिवेट कर दिया, सो वायरस रेप्लिकेशन होने लग गया CD4 टी सेल्स में और CD4 सेल्स में, और इसीलिए वो वायरस की वजह से CD4 टी सेल्स मरते गए. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट और कॉमन कॉज है साइटोपैथिक इफेक्ट. ओके ये कॉमन कॉज है मरने का. ओके देन अनदर इज ये टी सेल्स एक्टिवेट हो गए और ये टी सेल्स अनअफेक्टेड टी सेल्स को एक्टिवेट कर रहे हैं. ठीक है, अनअफेक्टेड टी सेल्स को एक्टिवेट कर रहे हैं और ये क्या कर देते हैं, अनअफेक्टेड टी सेल्स में एपोप्टोसिस करा देते हैं. सो एपोप्टोसिस कम्स आउट टू बी अनदर मेथड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ ये क्या बोलते हैं आपके किलिंग. ओके टी सेल्स इसकी वजह से भी घट जाते हैं, बिकॉज ऑफ एपोप्टोसिस. ओके
देन यू हैव ऑल्सो अनदर मैथड इज एक्सप्रेशन ऑफ एच आई वी पैप्टाइड्स ऑन इन्फेक्टेड सी डी फोर सेल्स. सी डी फोर सेल्स में पैप्टाइड को एक्सपोज कर देंगे एंड किलिंग ऑफ द इन्फेक्टेड सेल बाई वायरस इफेक्टेड सी टी एल सी टी एल से उससे साइटोटॉक्सिक टी लिम्फोसाइट्स भी किल कर सकते हैं. यानी कि सी डी एट पॉजिटिव टी सेल्स भी किल कर सकते हैं, सी टी एल साइटोटॉक्सिक टी लिम्फोसाइट्स भी किल कर सकते हैं. ओके देन देर कैन आर देर आर ऑल्सो चांसेस कि एच आई वी एड्स डायरेक्टली थाइमिक पॉपुलेशन ऑफ टी सेल्स को, प्री मैच्योर टी सेल्स को डायरेक्ट डिस्ट्रक्शन कर दे. दे कैन ऑल्सो इफेक्ट दे कैन ऑल्सो किल थाइमिक प्रीकॉसर ऑफ टी सेल्स को भी किल कर सकता है. ओके देन अनदर मेथड ऑफ, तो ये तो अपोप्टोटिक मेथड हो गया, अपोप्टोटिक मेथड हो गया. अनदर नॉन साइटोपैथिक मेथड क्या है, पायरोप्टोसिस भी हो सकता है. ओके सो पायरोप्टोसिस मेथड से भी कर सकता है. पायरोप्टोसिस हमने पढ़ा है, कब पढ़ा था, ऑब्वियसली एपोप्टोसिस पढ़ते समय हमने पायरोप्टोसिस पढ़े था. पायरोप्टोसिस क्या है, तो ये कैस्पेसिस 1 या कैस्पेसिस 11 के एक्टिवेशन मेथड है. यानी कि इन्फ्लामेसोम्स मेथड एक्टिव है. ओके टीएनएफ अल्फा के थ्रू मेथड हो रहा था. तो ये पायरोप्टोसिस हमने चैप्टर 2 में पढ़ा है, डिटेल में पढ़ा है. सो इन दिस केस वर्ड का नॉड लाइक रिसेप्टर्स के थ्रू इन्फ्लामेसोम्स एक्टिवेट हो जाएंगे एंड दोज इन्फ्लामेसोम्स विल नाउ रिलीज डिफरेंट साइटोकाइंस एंड हैंस रिजल्ट इन टू पायरोप्टोसिस. सो पायरोप्टोसिस से भी सीडी टी सेल्स मर सकते हैं, सीडी टी सेल्स पायरोप्टोसिस से भी मर सकते हैं. ओके देन ऑब्वियसली लिम्फोसाइट्स में जर्माइनल सेंटर्स और वहाँ वैसे जर्माइनल लिम्फोसाइट्स के जर्माइनल सेंटर्स में भी टी सेल्स की डेथ हो सकती है. ओके सो दे कैन डाई और दे कैन ऑल्सो डाई इन अनदर मेथड. एक और मेथड है कि वो भी डायरेक्ट मेथड है. सो क्या होगा, डायरेक्ट मेथड द फ्यूजन ऑफ एफेक्टेड टी सेल्स एंड इनफेक्टेड टी सेल्स. ओके एफेक्टेड सेल्स और इनफेक्टेड सेल्स के बीच में फ्यूजन हो जाएगा. ओके एंड एक जाइंट सेल बना लेगा. ओके जाइंट सेल बना लेगा सिंसिया जाइंट सेल्स. उसको क्या कहते हैं, एस वाई एन सी टी सी वाई टी आई ए सिंसिया जाइंट सेल्स. सिंसिया जाइंट सेल भी बना के मार सकता है. सो दिस इज ऑल्सो मेथड वेर इज फ्यूजन ऑफ एफेक्टेड सेल विद द अनएफेक्टेड सेल. फ्यूजन होके एफेक्टेड सेल और अनएफेक्टेड सेल का फ्यूजन होके भी ये बना सकता है. ओके सो बेसिकली क्या हो गया, इसमें जो इन्फेक्टेड सेल है, इन्फेक्टेड सेल का GP120 ऑफ इन्फेक्टेड सेल. सो GP120 ऑफ इन्फेक्टेड सेल इट विल बाइंड विद द CD4 मॉलिक्यूल ऑफ इन्फेक्ट ऑन एफेक्टेड सेल एंड देन देर विल बी फ्यूजन एंड दिस विल बी एक्टिवेटिंग द कन्फर्म टू टी ट्रॉपिक को एक्टिवेट कर देगा. ओके टी ट्रॉपिज्म दिखाएगा ये. सो टी ट्रॉपिज्म दिखाएगा एंड एक्टिवेट हो जाएगा एंड हैंस देर विल बी सिंस, इसको हम क्या कहते हैं, सिंसिटिया फॉर्म होते हैं. सो इसको वी कॉल सिंसिया इंड्यूसिंग वायरस भी कहते हैं, एस आई. सो वी कॉल दिस ऑल्सो एस आई सिंसिया इंड्यूसिंग वायरस. एस आई वी भी कहते हैं, एस आई वी सिंसिया इंड्यूसिंग वायरस. सो दिस आर द मेथड ऑफ किलिंग. ओके सो दिस टेबल ऑल्सो से दे थिंक यू कैन योर किलिंग ऑफ और डिक्रीज इन सी डी टी सेल कैन ऑकर बाई वन डायरेक्ट मैकानिज्म एंड इनडायरेक्ट मैकानिज्म. सो इनडायरेक्ट मैकानिज्म वायरल बर्डिंग के वजह से भी टी सेल्स का लॉस हो सकता है. ओके बर्डिंग मेथड जो होता है लास्ट में प्लाज्मा मेम्ब्रेन इंटीग्रिटी हो गई टी सेल की, एक्यूमुलेशन ऑफ अन इंटीग्रेटेड वायरल डीएनए का एक्यूमुलेशन, एक्टिवेशन ऑफ डीएनए डिपेंडेंट प्रोटीन काइनेज ड्यूरिंग वायरल इंटीग्रेशन इनटू होस्ट जीनम, इंटरफेरेंस विद द सेलुलर आरएनए प्रोसेसिंग, इंट्रासेलुलर GP20 CD4 ऑटोफ्यूजन इवेंट या सिंसाइटिया फॉर्मेशन. सो ये सब मेथड डायरेक्ट मैकेनिज्म मेथड ऑफ किलिंग या मेथड जिससे सीडी टी सेल्स कम हो जाते हैं बॉडी में. ओके देर आर इनडायरेक्ट मेथड ऑल्सो लाइक एबरेंट इंट्रासेलुलर सिग्नलिंग इवेंट हो गया, ऑटो इम्यूनिटी हो गई, ऑटो इम्यूनिटी से भी हो जाता है. ओके एंटीजन सिग्नलिंग कम हो गया, ओके जिसकी वजह से टी एच वन सेल्स कम हो गए. ओके एंटीजन सिग्नल कम हो गया तो टी एच वन सेल्स कम हो गए एंड टी एच वन सेल्स फिर अपना फंक्शन नहीं कर पाएगा, इंटरफेरन गामा प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा. उसके वजह से भी ऑब्वियसली यू कैन रिजल्ट इन टू टी सेल्स का कम हो जाएगा. ओके एपोप्टोसिस पायरोप्टोसिस वी हैव टॉक्ट अबाउट दिस है ना. Inhibition of lymphopoiesis from reduced survival cytokines and tissue lymphoid tissue integrity, activation induced cell death, elimination of HIV cells by virus specific immune response. So these are the indirect methods of remove decrease T cells CD T4 cells का घटने का indirect method हो गया.
सो व्हाट आर द इफेक्ट ऑफ सी डी फोर टी सेल्स? सो सी डी फोर टी सेल्स घट गया तो देर लिम्फोपेनिया हो जाएगा. सो प्रिवेंटेड ड्यू टू सेलेक्टिव लॉस ऑफ सी डी फोर टी सेल्स. सी डी फोर टी सेल्स घट गए तो देर सी डी फोर इज टू सी डी एट रेशियो में चेंजेस आ जाएगा. इनफैक्ट इन्वर्जन हो जाएगा, 1:2 की जगह पे 2:1 हो जाएगा. ओके सॉरी 2:1 की जगह पे 1:2 हो जाएगा. डिक्रीज टी सेल फंक्शन इन वाइवो. सो टी सेल्स का फंक्शंस डिक्रीज हो जाएगा. ऑब्वियसली टी सेल सेल्स आर डाइंग और दे आर रिड्यूसिंग एंड हैंस टी सेल फंक्शन विल रिड्यूस. प्रिफरेंशियली लॉस ऑफ मेमोरी टी सेल्स. सो मेमोरी टी सेल्स विल बी लॉस. ओके पोअर रिकॉल होगा, रिकॉल मेमोरी बहुत कम हो जाएगी. देन दे विल बी ऑब्वियसली ससेप्टिबल टू अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, ससेप्टिबल टू न्यूप्लाजम एंड डिक्रीज डिलेड टाइप हाइपर सेंसिविटी. सो डिलेड टाइप हाइपर सेंसिविटी विल बी देर एंड दैट विल बी डिक्रीज. ओके नाउ अल्टर टी सेल फंक्शंस इन विट्रो. द नेक्स्ट थिंग विच कैन हैपन इज टी सेल फंक्शन इन विट्रो चेंजेस हो जाएगा. डिक्रीज पोलरफिल्ड रेस्पॉन्स टू माइटोगेन्स, ऑलो एंटीजेंस एंड सोलो एंटीजेंस. डिक्रीज स्पेसिफिक साइटोटॉक्सिसिटी. इंटरल्यूकिन 2 और TNF गामा प्रोडक्शन कम हो जाएगा. वी हैव टॉक अबाउट TH1 सेल्स का एक्शन ही कम हो गया इसलिए. देन देर विल बी इफेक्ट ऑन बी सेल्स में भी इफेक्ट हो जाएगा. बी सेल में वाट हैपन, देर विल बी हाइपरगामाग्लोबिनेमिया एंड सर्कुलेटिंग इम्यून कम्प्लेक्सेस. इनएबिलिटी टू माउंट न्यू एंटीबॉडी रेस्पॉन्स टू अ न्यू एंटीजन और वैक्सीन. सो एंटीबॉडी रेस्पॉन्स ही नहीं दे पाएगा. बी सेल्स में हाइपरगामाग्लोबिनेमिया हो जाएगा. अल्टर्ड मोनोसाइट्स एंड मैक्रोफेजेस फंक्शन. सो मोनोसाइट्स एंड मैक्रोफेजेस में भी अल्ट्रेशन ले आएगा. ओके ठीक है. सो बेसिकली मैक्रोफेजेस की बात जब हम करेंगे तो मेनली मैक्रोफेजेस में विद द हेल्प ऑफ बीपीआर के हेल्प से मैक्रोफेजेस में मल्टीप्लाई हो जाएगा. ये मल्टीप्लाई मैक्रोफेजेस में मल्टीप्लाई करेगा. सो बीपीआर के हेल्प में मैक्रोफेजेस में मल्टीप्लाई करता है ये बैक्टीरिया बीपीआर के हेल्प से. सो बीपीआर क्या करेगा, इट अलाउज न्यूक्लियर टारगेटिंग ऑफ एचआईवी की न्यूक्लियर टारगेटिंग अलाउ करेगा. एंड देर विल न्यूक्लियर टारगेटिंग ऑफ एचआईवी इन कहाँ, प्री इंटीग्रेशन जो कम्प्लेक्स बन रहा था ना वहाँ पे इफेक्ट करता है ये. प्री इंटीग्रेशन कम्प्लेक्स जो बना था फ्यूजन के बाद बनना है तो वहाँ पे टारगेट करेगा ये. ओके एंड दैट इसी के वजह से क्या होता है, न्यूक्लियर पोर में चला जाता है ये. सो मैक्रोफेजेस कैन यूज दिस बीपीआर एंड दे कैन अटैक. सो बेसिकली मैक्रोफेजेस में और एक क्वालिटी है कि ये जो वायरस का साइटोपैथिक इफेक्ट से की सेल किल कर रहा है, जैसे कि CD4 प्लस पॉजिटिव टी सेल्स मर रहे थे साइटोपैथिक इफेक्ट, वायरस के साइटोपैथिक इफेक्ट से, बट मैक्रोफेजेस नहीं मरेंगे. मैक्रोफेजेस वॉन्ट डाई बाय द साइटोपैथिक इफेक्ट ऑफ वायरस. सो दे कैन, सो इसके वजह से क्या होगा, दे ये दिस विल एक्ट एज अ रिजर्वायर. इसकी वजह से ऑब्वियसली वायरस तो मैक्रोफेजेस में लंबे समय तक रहने लग जाएगा. CD4 टी सेल में तो क्या था, CD4 T cell were dying and hence the virus was going out. Okay, so but also that was resulting in lot of बहुत ज़्यादा टी सेल्स को किल कर रहा था वैसे. बट इन दिस मैक्रोफेजेस दे कैन एक्ट एज अ रिजर्वर फॉर एचआईवी इन्फेक्शन. एंड व्हेन CD4 टी सेल्स आर वेरी वेरी लेस इन बॉडी एट दैट टाइम वायरस को स्प्रेड करने में मैक्रोफेजेस दे कैन हेल्प ड्यूरिंग दैट टाइम. ओके दे कैन हेल्प ड्यूरिंग दैट टाइम. ठीक है. एंड ऑब्वियसली मैक्रोफेजेस का हमें पता है कि ये एम ट्रॉपिक स्ट्रेन से रिलेटेड है. ये वी हैव टॉक अबाउट दिस एम ट्रॉपिक स्ट्रेन है ना. एंड ऑब्वियसली इट विल इफेक्ट मोनोसाइट्स ऑल्सो. मोनोसाइट्स को भी इफेक्ट करेगा. एंड इवन ऑनली नॉट द इन्फेक्टेड मोनोसाइट्स, द अन इफेक्टेड मोनोसाइट्स विल ऑल्सो भी इन्फेक्टेड. सो अन इफेक्टेड मोनोसाइट्स को भी इफेक्ट करेगा ये. सो अनइफेक्टेड मोनोसाइट जो होते हैं उनको भी, उनका भी क्या कर देगा, केमोटैक्सिस इफेक्टेड एंड नॉन, उसका केमोटैक्सिस घटा देगा, फैगोसाइटोसिस घटा देगा, इंटरल्यूकिन 1 का सिक्रीशन कम कर देगा, इंटरल्यूकिन 1 का सिक्रीशन डिक्रीज कर देगा और TNF का सिक्रीशन इनअप्रोप्रिएट कर देगा. एंड ऑल्सो मोनोसाइट्स जो टी सेल्स को एंटीजन प्रेजेंटिंग करते हैं वो वीक हो जाएगी, एंटीजन प्रेजेंटिंग कैपेसिटी इज वीक. तो एंटीजन प्रेजेंटिंग कैपेसिटी
वीक हो जाती है इन केस ऑफ मोनोसाइट्स। सो अनइफेक्टेड मोनोसाइट, इफेक्टेड मोनोसाइट्स में तो होता ही होता है, अनइफेक्टेड मोनोसाइट्स में ये सब हो जाता है। सो बेसिकली मैक्रोफेजेस के केस में क्या था, ये एमट्रोपिक से काम करता है, साइटोपैथिक इफेक्ट से नहीं मरता है ये, इट एक्ट एज ए रिजर्वर फॉर वायरस इन्फेक्शन। और जब लॉन्ग रन में जब टी सेल्स कम हो गए तो मैक्रोफेजेस क्या करेगा, इसको हेल्प करेगा वायरस को स्प्रेड करने में। सो लॉन्ग रन में मैक्रोफेजेस आर मेन फैक्टर्स जो कि वायरस को स्प्रेड कर रहे हैं, और ये VPR का यूज कर सकता है जाने के लिए। ओके, सो दिस वॉज इफेक्ट इन मैक्रोफेजेस। नाउ बेसिकली देर कैन बी सी डेंड्राइटिक सेल्स भी हो सकते हैं, शायद डेंड्राइटिक सेल्स के बारे में नहीं लिखा। सो डेंड्राइटिक सेल्स भी हो सकते हैं, डेंड्राइटिक सेल्स। अब डेंड्राइटिक सेल्स में भी दो टाइप के डेंड्राइटिक सेल्स होते हैं, म्यूकोजल डेंड्राइटिक सेल्स और बेसिकली फॉलिकुलर डेंड्राइटिक सेल्स। ओके, सो म्यूकोजल डेंड्राइटिक सेल्स क्या करेंगे, इट हेल्प्स इन ट्रांसपोर्ट द HIV टू द रीजनल लिम्फ नोड। सो जो म्यूकोजल डेंड्राइटिक सेल्स होते हैं, म्यूकोजल डेंड्राइटिक सेल, ये लिम्फ नोड में ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करेंगे, लिम्फ नोड्स में। तो वायरस को क्या करेगा, लिम्फ नोड के में लेके जाएगा, एंड देन इन लिम्फ नोड ये क्या करेगा, ये ट्रांसमिट टू CD4 टी सेल्स, ये CD4 टी सेल्स लिम्फ नोड में CD4 टी सेल्स से बाइंड कर लेगा। एंड दे ऑल्सो हैव दिस म्यूकोजल डेंड्राइटिक सेल्स, म्यूकोजल डेंड्राइटिक सेल्स ऑल्सो हैव वन वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, म्यूकोजल डेंड्राइटिक सेल्स ऑल्सो हैव दैट दे हैव लैक्टिन लाइक रिसेप्टर। सो दे हैव लैक्टिन लाइक रिसेप्टर्स होता है, लैक्टिन लाइक। फॉलिकुलर, बेसिकली फॉलिकुलर डेंड्राइटिक सेल ये भी पोटेंशियल रिजर्वर फॉर HIV के करते हैं। ओके, सो ये क्या करें, दे ट्रैप वायरस कोटेड विथ anti-HIV। सो ये ट्रैप करेंगे जो वायरस anti-HIV से कोटेड होते हैं। ओके, उनको anti-HIV एंटीबॉडी से कोटेड जो होते हैं ना, सो उनको वायरन को उनको ट्रैप कर लेंगे फॉलिकल्स में, और वैन बाद में जब ये इन्फेक्शन को स्प्रेड करने में हेल्प करते हैं। सो डेंड्राइटिक सेल्स, फॉलिकुलर डेंड्राइटिक सेल, दे हैव ऑल्सो एबिलिटी टू इन्फेक्ट टी सेल्स। फॉलिकुलर डेंड्राइटिक सेल वैसे काम कर सकता है मोनोसाइट्स में, ऑब्वियसली मोनोसाइट्स में कमी हो जाएगी, मैक्रोफेजेस का भी काम, मैक्रोफेजेस में भी अल्ट्रेशन हो जाता है, बी सेल्स में भी अल्ट्रेशन ले आ जाता है, टी सेल्स में भी अल्ट्रेशन, वी नो वेरी वेल टी सेल्स में क्या क्या हो रहा है। सो इन दिस वे वायरस क्या कर रहा है, सब जगह पे इफेक्ट कर रहा है। ओके, सब एवरीवेयर इट इज़ इफेक्टिंग एवरीवेयर। सो नाउ, सो दिस आर द इफेक्ट ऑफ, बेसिकली इफेक्ट ऑफ CD4 टी सेल लॉस। नाउ बेसिकली देर विल बी इफेक्ट ऑन HLA क्लास 2 एंटीजन्स के साथ भी। सो CD4 नॉर्मली HLA क्लास 2 एंटीजन के साथ एक्सप्रेशन होगा, सो देर विल बी डिक्रीज इन HLA क्लास 2 एंटीजन एक्सप्रेशन ऑल्सो, देर विल बी डिक्रीज, एंड हैंस दिस विल रिजल्ट इन टू डिफरेंट इन्फेक्शन लाइक वायरस इन्फेक्शन लाइक CMV, HBS एंड वायरस ऑफ वेरोसोला जोस्टर, बैक्टीरियल इन्फेक्शन लाइक माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, नोकार्डियोसिस, साल्मोनेला इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन लाइक कैंडिडाइसिस, क्रिप्टोकोकोसिस, कोकिडोमाइकोसिस, हिस्टोप्लाज्मोसिस एंड प्रोटोजोअल इन्फेक्शन लाइक क्रिप्टोस्पोरियोडिस, न्यूमोसिस्टिस, अरोबासिस एंड टॉक्सोप्लाज्मोसिस। सो ये सब क्या करेगा, अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन कराएगा, क्योंकि HLA क्लास 1 एंटीजन का एक्सप्रेशन भी कम हो जाएगा। ठीक है, सो बेसिकली टी सेल्स चले गए, टी सेल्स के बाद HLA क्लास भी कम हो गया, मैक्रोफेजेस डेंड्राइटिक सेल्स भी इसको हेल्प कर रहे हैं लेटर लाइफ में, है ना, और डेंड्राइटिक सेल्स भी हेल्प कर रहे हैं। सो दिस इज हेल्प इन एवरीवेयर, हर तरफ से हेल्प हो जाता है, और फ्रॉम एवरी साइड इट इज रेप्लिकेटिंग नाउ। ओके, सो बेसिकली विद दिस वी कम टू अनदर टॉपिक, दैट इज इम्यून रेस्पॉन्स टू HIV। सो HIV में जो इम्यून रेस्पॉन्स होता है, बेसिकली वो कौन सा इम्यून रेस्पॉन्स होता है। सो इन HIV ऑल थ्री इम्यून रेस्पॉन्स आर एक्टिंग, ह्यूमरल इम्यून रेस्पॉन्स, सेलुलर एंड इननेट, तीनों ही एक्ट होते हैं। कम्प्लीमेंट्री भी कम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट कर देता है, इननेट इम्यूनिटी एक्टिवेट हो गया, ह्यूमरल इम्यूनिटी एंटीबॉडीज डिफरेंट एंटीजन्स के अगेंस्ट में एंटीबॉडीज फॉर्म होते हैं, वो ह्यूमरल एंटीबॉडीज का एक्टिवेट हो गया, और CD4 टी सेल्स और CD8 टी सेल्स तो बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो रहे हैं, ये तो हमें पता ही है, तो सेलुलर इम्यूनिटी भी एक्टिवेट हो गई। तो इम्यून रेस्पॉन्स टू HIV में हमें क्या याद करना है कि HIV इन्फेक्टेड इंडिविजुअल माउंट रोबस्ट इम्यून रेस्पॉन्स इन मस्ट कंसेस सब्सटेंशियली कर्टेल द लेवल ऑफ प्लाज्मा वायरेमिया कंट्रीब्यूट टू डिलेइंग द अल्टीमेट डेवलपमेंट ऑफ क्लिनिकली अपेरेंट डिजीज फॉर मीडियम 10 ईयर्स इन अनट्रीटेड इंडिविजुअल्स। ओके, सो ये इम्यून रेस्पॉन्स की वजह से क्या होता है, लगभग डिजीज लेट दिखता है, द डिजीज बिकम्स बिकॉज योर इम्यून रेस्पॉन्सेज के वजह से, डिफरेंट एंटीबॉडीज फॉर्मेशन की वजह से, प्रोटेक्शन करने की कोशिश करने की वजह से। ओके, सो दिस इम्यून रेस्पॉन्स द मीडियम 10 ईयर्स तक सिम्टम्स नहीं दिखते, अपेरेंट डिजीज फॉर द डेवलपमेंट ऑफ क्लिनिकली अपेरेंट डिजीज फॉर अ मीडियम ऑफ 10 ईयर्स इन अनट्रीटेड इंडिविजुअल्स। ओके,
सो नाउ कौन सा इम्यून रेस्पॉन्स दिखाता है, एक ह्यूमरल इम्यून रेस्पॉन्स दिखा सकता है. सो एंटीबॉडीज टू एच आई वी यूजली अपियर विद इन 3 to 6 weeks एंड ऑलमोस्ट इनवेरेबली विद इन 12 weeks ऑफ प्राइमरी इन्फेक्शन. सो एच आई वी के खिलाफ जो एंटीबॉडी बन जाता है वो 3 to 6 weeks में दिखना जाता है. सो ये एक एम सी क्यू पॉइंट है. एंड 12 weeks ऑफ विद इन 12 weeks तो दिखेगा ही दिखेगा. ओके सो दिस ये एंटीबॉडीज जो बनते हैं और जो दिखते हैं दैट इज द बेसिस ऑफ मस्ट डायग्नोस्टिक स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर एच आई वी इन्फेक्शन. सो देखो 6 to 8 or 12 weeks तक तो कभी कोई एंटीबायोटिक बन एंटीबॉडीज बनती नहीं सकता. सो यू कैन हैव अ विंडो पीरियड ड्यूरिंग दैट टाइम. ओके विंडो पीरियड यू हैव डिजीज बट यू आर नॉट डायग्नोस्ड बाई इवन द एंटीबॉडीज रेस्पॉन्स एच आई वी. सो देर आर डिफरेंट टाइप ऑफ एंटीबॉडीज फॉर्म. सो वन इज जैसे कि एच आई वी बाइंडिंग एंटीबॉडीज बनता है, न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज बनता है. सो बाइंडिंग एंटीबॉडीज दे आर डिटेक्टेड बाई, सो इट इज द बाइंडिंग एंटीबॉडीज जो हमें दिखता है सबसे पहले और डायग्नोस्टिक है. सो बाइंडिंग एंटीबॉडीज आर डिटेक्टेड बाई एलाइजा एंड वेस्टर्न ब्लॉट ऐसे. ओके एंड ऑकर्स प्रायर टू द अपीयरेंस ऑफ न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज. ओके न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज से पहले आता है ये. सो बाइंडिंग एंटीबॉडीज आर फर्स्ट, दे आर एट फर्स्ट फॉर्म बाइंडिंग एंटीबॉडी बनते हैं, फिर उसके बाद न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी बनते हैं. सो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी अपीयर्स फॉलोइंग इनिशियल डिक्रीज ऑफ. सो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी कब बनता है, जब इनिशियली जो तो बहुत ज़्यादा वायरेमिया होता है, जब वायरेमिया घटता जाता है उसके बाद ये न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज दिखते हैं. ओके सो न्यूट्रलाइजिंग एंड न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी आर ऑल्सो क्लोज रिलेटेड विद द अपीयरेंस ऑफ CD8 टी लिम्फोसाइट्स के साथ भी एसोसिएटेड होते हैं. सो फर्स्ट एंटीबॉडी डिटेक्टेड दोज डायरेक्टेड अगेंस्ट द इम्यूनो डोमिनेंट रीजन ऑफ एनवेलप GP41. सो तो पहला एंटीबॉडी जो बनता है GP41 से के बनता है, एनवेलप प्रोटीन है, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है, एनवेलप में प्रेजेंट होगा. सो इट इज फॉलोज बाय देन द एंटीजन, द सेकेंड एंटीजन विच इज फॉर्म बाय दिस गैग और स्ट्रक्चरल प्रोटीन दैट इज GP24. सो गैग प्रोटीन GP24. ओके P24 रिमेंबर. और यही सबसे ज़्यादा अमाउंट में मिलता है, यही प्रोटीन सबसे ज़्यादा मिलता है एंटीजन, और इसी के अगेंस्ट में एंटीबॉडी देखते हैं. जो डायग्नोस्टिक टेस्ट इसी के अगेंस्ट में बनता है. एंड गैग प्रिकॉर्सर P55 विथ आउटर इनवेलप ग्लाइकोप्रोटीन GP120 एंड देन गैग 17. सो ये ऑर्डर ऐसे है, पहले 41 बनेगा, फिर 24 बनता है, फिर 55 बनता है, फिर GP120 बन रहा है, और फिर GP17 बन रहा है. ठीक है. देन द पोल जीन्स लाइक P31 एंड P66 बनते हैं. ओके ओवरऑल वायरल प्रोटीन दैट इलिसाइड न्यूट्रलाइजेशन एंटीबॉडीज आर द इनवेलप प्रोटीन GP120 एंड GP41. ओके जो न्यूट्रलाइजेशन एंटीबॉडी जो बना रहे हैं वो GP120 एंड GP41 है एंड आर प्रोटेक्टिव. सो ये जो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी है ये प्रोटेक्टिव भी काम करता है, न्यूट्रलाइज भी करता है, एंड दे आर पैथोजेनिकल्स. ओके दे आर पैथोजेनिकल्स. सो दे आर प्रोटेक्टिव एंड पैथोजेनिक. फर्स्ट न्यूट्रलाइजिंग अपीयर्स आफ्टर अप्रॉक्सिमेटली 12 to 24 weeks ऑफ इन्फेक्शन. सो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज जो है, ये जो हमने बात किया है गै GP14 और ये सब बेसिकली दे आर बाइंडिंग. ओके दे आर बाइंडिंग एंटीबॉडीज, दे आर बाइंडिंग एंटीबॉडीज. और जो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज है ये 12 to 24 weeks ऑफ इन्फेक्शन में बनते हैं. ड्यू टू हाई रेट ऑफ म्यूटेशन द वायरस इज यूजली अबव टू क्विकली स्केप दैम. सो और वायरस में बहुत ज़्यादा म्यूटेशन रेट होने की वजह से ये इस इन एंटीबॉडीज को स्किप भी कर लेता है. ये क्या कर लेगा, इट विल फॉर्म अ ग्लाइकन शील्ड, या ग्लाइकन शील्ड बना लेगा जो कि इन अराउंड द इनवेलप दैट इंटरफेयर्स इन इनवेलप रिकॉग्नाइजेशन बाय दिस एंटीबॉडीज. सो ये ग्लाइकन शील्ड बना लेगा और इस इन एंटीबॉडीज से दिस वो इनवेलप रिकॉग्नाइज ही नहीं कर पाएगा. सो बेसिकली न्यूट्रलाइजेशन एंटीबॉडीज प्रोटेक्टिव भी होता है और ये वायरस रेप्लिकेशन में भी हेल्प कर रहा है. सो एंड देन देर आर अदर एंटीबॉडीज, देर एंटीबॉडी पार्टिसिपेटिंग इन ADD. सो एंटी दिस दे आर बेसिकली एंटीबॉडी ग्लाइकोप्रोटीन 120 एंड ग्लाइकोप्रोटीन 14 एंड दे आर मीडिएटेड बाई इंटरल्यूकिन 2. ओके देन देर आर इन्हेंसिंग एंटीबॉडीज. सो इन्हेंसिंग एंटीबॉडीज आर नथिंग बट नाम से ही पता है, इन्हेंस कर रहा है, यानी दे आर कैपेबल ऑफ फैसिलिटिंग इन्फेक्शन ऑफ सेल थ्रू एफसी मीडिएटेड मैकेनिज्म. एफसी मीडिएटेड मैकेनिज्म द एंटीबॉडीज मेनली आर GP41 एंटीबॉडी बनता है. ओके एंटी GP120 एंटीबॉडीज दैट पार्टिसिपेट इन ADCC किलिंग ऑफ HIV इन्फेक्टेड सेल. सो माई इट ऑल्सो किल. सो ये जो एंटी GP1 प्रोटीन है, GP120 एंटीबॉडीज है जो ADCC किलिंग में हेल्प कर रहा है, दिस कैन ऑल्सो किल द अनएफेक्टेड CD4T सेल्स. अनएफेक्टेड CD4T सेल को भी किल सकता है अगर वहाँ पे फ्री बाउंड GP120 प्रेजेंट है. ओके एंड दिस फेनोमेनन इज नोन एज बाईस्टैंडर किलिंग. सो बाईस्टैंडर कॉलिंग यानी कि CD4 वैसे ही वहाँ पे बैठा हुआ है, ये इधर अपना काम कर रहा है, वो एक बाईस्टैंडर वहाँ पे साइड में खड़ा हुआ है उसको भी मार देता है. ठीक है ADCC मेथड से.
सो दैट वॉज ऑल अबाउट क्या कहते हैं योर एंटीबॉडी मीडिएटेड रिएक्शन. देन अनदर आर सेलुलर इम्यून रेस्पॉन्सेज. सो दे आर सेलुलर इम्यून रेस्पॉन्सेज, दे आर द इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ होस्ट इम्यून रेस्पॉन्स. एंड सेलुलर इम्यून रेस्पॉन्सेज हमें पता है टू मेजर कैटेगरीज से बनते हैं, एक CD4 T हेल्पर सेल से और एक CD8 T हेल्पर सेल से बनते हैं. ओके, सेलुलर इम्यून रेस्पॉन्सेज. सो दिस आर टू इम्पॉर्टेंट सेलुलर इम्यून रेस्पॉन्सेज. सेलुलर इम्यून रेस्पॉन्सेज के बारे में हमें बेसिकली पता है. सो बेसिकली वैन अगर हम समराइज करें इन सब चीज़ों को जो एंटीबॉडीज बनते हैं, सो हाउ कैन यू समराइज? सो यू हैव ह्यूमरल एंटीबॉडी, यू हैव सेल मेडिएटेड एंटीबॉडी, यू हैव innate immunity, okay, innate immunity also activate हो रहा है. सो बेसिकली binding antibodies form होता है. ओके, binding antibodies जितने भी वो हमारे GP120, GP41 के against में जो antibodies form हो न रहे, सो जस्ट बेसिकली P24 के against में जो first antibody, सबसे पहले binding antibodies form होते हैं. देन देर आर न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज. सो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज आर टाइप स्पेसिफिक, ग्रुप स्पेसिफिक एंड ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग. सो देर आर थ्री टाइप्स ये होते हैं. ओके, टाइप स्पेसिफिक होते हैं, ग्रुप स्पेसिफिक होते हैं एंड ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग होते हैं. ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग मतलब हो गया कि जो डिले बाद में हो रहा है ब्रॉडली न्यूट्रलाइज कर रहे हैं. और ये दिस आर बेसिकली जो GP120 होता है ना, GP120 के डिफरेंट पार्ट्स से बनते हैं, डिफरेंट पार्ट्स से बन रहे हैं. ओके, जैसे कि GP120 जो CD4 से बाइंड करता है, सो एंटीबॉडी अगेंस्ट द CD4 बाइंडिंग साइट ऑफ GP120, एंटीबॉडी अगेंस्ट द V1 V2 रीजन ऑफ GP120, एंटीबॉडी अगेंस्ट V3 रीजन ऑफ GP120, एंटीबॉडी अगेंस्ट द ब्रिज बिटवीन GP120 एंड GP41, GP120 और GP41 का जो ग्रिप ब्रिज होता है उसके अगेंस्ट में एंटीबॉडी. सो दे आर नोन एज ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी. ओके, ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी. एंड ऑब्वियसली एंटीबॉडी पार्टिसिपेटिंग इन एंटीबॉडी डिपेंडेंट सेलुलर टाइप साइटोटॉक्सिटी या अलग तीसरा टाइप का एंटीबॉडीज फॉर्म होता है. एंड ये प्रोटेक्टिव भी हो सकता है और पैथोजेनिक भी होता है. पैथोजेनिक लाइक बाई स्टैंडर्ड किलिंग कर रहा है ना. देर आर इन्हेंसिंग एंटीबॉडीज लाइक GP41. ये एंटीबॉडी पार्ट्स में GP120 एंड GP41. एंड देर आर कम्प्लीमेंट एक्टिवेशन ऑल्सो. एंड सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी में टी हेल्पर सेल्स हो गया, MHC1 रेस्ट्रिक्टेड साइटोटॉक्सिक टी सेल्स, CD8 टी सेल मीडिएटेड इनहिबिटर नॉन साइटोटॉक्सिक, ADCC भी होता है और नेचुरल किलर सेल्स भी हो सकते हैं. ओके, सो दिस आर इफेक्ट ऑफ इम्यून रेस्पॉन्स ऑन HIV. सो नाउ जब हम HIV कर रहे हैं, HIV के बारे में पढ़ रहे हैं, तो बेसिकली नाउ वी कैन कम टुवर्ड्स द They are responsible for opportunistic infections also. Okay, so opportunistic infection. So now opportunistic infection के बारे में हम basically I'll make another class also इसका, क्योंकि HIV एक क्लास में ख़त्म नहीं हो सकता है. After MCQs we will go for opportunistic infection and all. For आज एक बस एक clear cut थोड़ा सा idea ले सकते हैं. Most common opportunistic infection in the world. Okay, so world में सबसे ज़्यादा common opportunistic infection कौन सा है? Pneumocystis jervisi. ठीक है, देन ऑब्वियसली मस्ट कॉमनेस्ट अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन इन इंडिया. इंडिया में कौन सा अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन सबसे कॉमन है? देन विच वन इज द मस्ट कॉमन? सो दिस इज वेरिकल MCQs पूछा जाता है इससे. सो मस्ट कॉमन अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन इन इंडिया इज ट्यूबरक्लोसिस. ओके, एंड ऑब्वियसली कॉमनेस्ट अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन इन HIV. HIV में सबसे कॉमन अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन कौन सा है? अगर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो नाउ व्हाट यू विल गिव आंसर? Pneumocystis jervisi और ट्यूबरक्लोसिस. सो योर आंसर शुड बी ट्यूबरक्लोसिस. ओके, सो कॉमनेस्ट अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन इन HIV इज ट्यूबरक्लोसिस. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्लाइड जो कि अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन के बारे में करता है. सो अगेन, सो दिस आर द सम ऑफ द क्वेश्चंस विच कैन बी आस्क्ड विद एड्स रिलेटेड अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन का. सो मोस्ट कॉमन अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन इन HIV इन इंडिया एंड इन वर्ल्ड इज ट्यूबरक्लोसिस. Most common cause of sinusitis will be Haemophilus influenza and Streptococcus pneumoniae. Most common cause of pneumonia is Pneumocystis jervisi. But most common cause of bacterial cause of pneumonia is Haemophilus influenza. Okay. Most common cause of fungal pneumonia is Aspergillosis. Most common opportunistic infection in CNS is Toxoplasma. And meningitis, most common cause is Cryptococcus neoforms. HIV encephalopathy, really HIV dementia complex karata hai. Seizures, Toxoplasmosis. Myelopathy, CMB. Most common cause of blindness is CMB retinitis, cotton wool spots, and most common fundoscopic finding is CMB retinitis ka. Most common lymphoma is immunoblastic lymphoma. Okay, remember ye bahut important MCQ hai. Most common oral lesion is oral candidiasis.
मस्ट कमन ऑसोफेजियल इन्फेक्शन इज ऑसोफेजियल कैंडिडाइसिस. मस्ट कमन सीरियस लीजन इज एच आई वी इंड्यूस्ड डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी. ओके, एच आई वी इंड्यूस्ड डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी इज मस्ट कमन कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में. ओके, देन मस्ट कमन कॉज ऑफ डायरिया इज साल्मोनेला. मस्ट कमन कॉज ऑफ फंगल डायरिया इज हिस्टोप्लाज्मोसिस. मस्ट कमन कॉज ऑफ पैरासाइटिक डायरिया इज क्रिप्टोस्पोरिडियम. वायरल डायरिया इज कॉज बाय एच सी एम बी. मोस्ट कॉमन इन्फेक्शन इन पेडियाट्रिक एड्स पेशेंट इज निमोसिस्टिस जेरुबेसाई. सो दिस आर द सम ऑफ द मोस्ट कॉमन थिंग्स और मोस्ट कॉमन पॉइंट्स अबाउट एड्स रिलेटेड अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन. मोस्ट कॉमन थिंग्स विच कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम एंड विच आर आस्क्ड इन योर प्रीवियस एग्जाम ऑल्सो. दिस आर वन लाइनर क्वेश्चन, मैंने एक जगह ला के सबमिट दिया है. ओके, सो यू कैन रीड दिस टेबल वंस अगेन. ये स्लाइड एक बार फिर से देख सकते हैं आप. सो मोस्ट कॉमन थिंग, सो रिमेंबर ट्यूबरक्लोसिस मत भूलना एंड ऑब्वियसली वर्ल्ड में मत भूलना. और वैसे एच आई वी के लिए भी ट्यूबरक्लोसिस मस्ट कॉमन है. सो ये ट्यूबरक्लोसिस का ये याद रखना और अकॉर्डिंगली अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन का मस्ट कॉमन इन्फेक्शन याद रखना. सो दिस यू विल बी आस्क्ड इन एग्जाम. ओके, इम्यूनोब्लास्टिक लिम्फोमा मत भूलना, मस्ट कॉमन लिम्फोमा जो हो रहा है एच आई वी इन्फेक्शन की वजह से. ओके, बैक्टेरियन कॉज ऑफ हेमोफिलस इन्फ्लुएंजा मत भूलना. फंगल में एस्परजिलोसिस मत भूलना. सी एन एस में टॉक्सोप्लाज्मोसिस मत भूलना. ओके, सो दिस आर द बेसिक पॉइंट्स विच यू नीड टू रिमेंबर इन अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन. सो अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, सो सी डी सी लिस्ट बहुत लंबी है. ओके, देर आर लॉट ऑफ अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन इन योर यू नीड टू रिमेंबर. सो यू नीड टू रिमेंबर मोस्ट ऑफ देम. सबका नाम आपको याद करना ही पड़ेगा. ओके, सो अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन. सो बिकॉज यू कैन बी आस्क्ड क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन ऑफ एच आई वी एड्स. पहले पहले बहुत आता था, आजकल आना बंद हो गया ऐसा क्वेश्चन. बट अगेन स्टिल एग्जाम है, दे कैन आस्क दिस क्वेश्चन. ओके, सो नाउ दिस ऑल ब्रिंग्स टू अस टू द क्वेश्चन दैट व्हाट इज एड्स. सो एड्स क्या है आप. ओके, सो बेसिकली वी, सो एड्स इज बेसिकली हमने क्या देखा, मैक्सिममली CD4 सेल्स में का डेथ हो रहा है. सो एड्स और द डिफाइनिंग, जो एड्स डिफाइन करते हो है ना, प्री क्लिनिकल सिम्टम्स भी होते हैं तो. लेकिन एड्स का मतलब हो गया व्हेन योर CD4 सेल्स आर लेस देन 200 पर क्यूबिक मिलीमीटर. ओके, सो एड्स एंड देर आर एंड अलॉन्ग विद दिस एड्स इंडिकेटर कंडीशंस. सो देर आर एड्स इंडिकेटर कंडीशंस एंड दिस आर फिक्स. ओके, ये याद करना पड़ेगा. सो क्योंकि एग्जाम में पूछेगा विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एड्स इंडिकेटर कंडीशन. सो एड्स इंडिकेटर कंडीशंस में कौन सा है, क्रिप्टोकोकल मेनिनजाइटिस, ट्यूबरक्लोसिस, इसोफिजियल कैंडिडाइसिस, लाइफ थ्रेटनिंग और रिकरेंट निमोनिया, कापोस्की सार्कोमा, इन्वेजिव सर्वाइकल कैंसर, वेट लॉस ग्रेटर देन 10% विथ डायरिया और फीवर फॉर ग्रेटर देन 1 month एंड एच आई वी इंसिफिलोपैथी. सो दिस आर द एड्स, दिस आर एड्स डिफाइनिंग कंडीशंस और एड्स इंडिकेटर कंडीशंस. ओके, सो दिस कंडीशन अलॉन्ग विथ CD4 लेस देन 200 देन यू डिफाइन दैट इज एड्स, देन यू से दैट्स एड्स. ओके, सो यू नीड टू रिमेंबर दिस ऑल पॉइंट्स. यहाँ पे पूछ सकता है विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एड्स डिफाइनिंग कंडीशन. ठीक है, then there are different clinical features of HIV AIDS. So basically there will be acute illness which lasts more than 1 to 2 weeks and intense viral replication hoga. So ye initial ek do hafte mein hota hai. theek hai, when jab virus turant lagta hai. So primary HIV infection and seroconversion ka baat kar raha hu main. So there will be clinical manifestation which resolves as antibody. As antibody develop, then clinical manifestation will start resolving. Then patient will hence enter in a asymptomatic infection. So shuru mein symptoms dikhte hain, acute phase dikhta hai 1 to 2 weeks mein. There will be intense virus replication hota hai us phase mein, but tab antibodies banne lag jayenge, body protection karke usko latent phase mein लेके चला गया. ओके, नाउ सेरो कन्वर्जन में क्या क्या होता है. सेरो कन्वर्जन इलनेस में आपको फ्लू लाइक सिंड्रोम्स दिखेंगे, फीवर, फाटिग, माइलजिया एंड वेट लॉस दिखेगा. न्यूरोलॉजिकल फीचर में हेडेक, एसेप्टिक मेनिंजियोइंसेफलाइटिस एंड फेशियल पाल्सी, जीआई में नोजिया, वॉमिटिंग एंड म्यूकोक्यूटनस अल्सरेशन, थ्रॉस, फेरेंजाइटिस एंड डायरिया. डर्मेटोलॉजिक में रैश एंड अर्टिकेरिया एंड लिम्फेडिनोपैथी दिखेगा सेरो कन्वर्जन इलनेस में. सो सेरो कन्वर्जन में लीड लेबोरेटरी में क्या होता है, प्रोफाउंड रिडक्शन इन द CD4 एंड CD8 काउंट्स. एच आई वी एंटीजन कैन बी डिटेक्टेड. एंटीबॉडी टू एच आई वी मे नॉट येट बी डिटेक्टेड. ओके, सेरो कन्वर्जन में भी एच आई वी एंटीजन तो बन दिख जाएगा लेकिन एंटीबॉडी अभी भी नहीं दिख सकता है. सो यू मैनेज दिस पेशेंट सिम्टोमेटिकली. देन स्टेज ऑफ डिजीज प्रोग्रेशन, सो अर्ली इम्यून डिप्लीशन दैट इज CD4 काउंट
आर बेसिकली ग्रेटर देन 500 माइक्रोलीटर. सो दिस इज अर्ली इम्यून डिप्लेशन. सो दिस आर यूजली सिम्टम फ्री यूजली फॉर 5 years और मोर एंड देर विल बी परसिस्टेंट जनरलाइज लिम्फेडनोपैथी. ओके सो यू कैन गेट परसिस्टेंट जनरलाइज लिम्फेडनोपैथी कैन बी सीन इन दिस केस स्टेज ऑफ डिजीज प्रोग्रेशन. देन देर इज इंटरमीडिएट स्टेज देर इज इंटरमीडिएट इम्यून डिप्लेशन वेर CD4 काउंट विल बी बिटवीन 500 to 200. They are less severe infection appears and skin and mucosal infection starts appearing and often infection begin to manifest mycobacterium tuberculosis or chronic sinusitis. Okay, then there is AIDS. Okay, then there is stage of disease progression that is advanced immune depletion where CD4 cell count are less than 200 and case define of AIDS is having. So the case definition of AIDS also we define as the CD4 count less than 200 microliter. Okay, so this is a MCQ point. So now WHO clinical staging stage 1. So WHO also have stage in stage 1, 2, 3 and 4. So stage 1 is known as APLA. Stage 1 you can say APLA. So APLA is A is asymptomatic infection. P is persistent lymphadenopathy. Persistent generalized lymphadenopathy. Where lymph node is greater than 1.5 centimeter in greater than or equal to 2 extra inguinal site. Okay. Extra inguinal site of greater than 3 month duration. So you call it persistent जनरलाइज लिम्फेडोनोपैथी. सो परसिस्टेंट यानी कि 3 महीने से ज़्यादा, जनरलाइज लिम्फेडोनोपैथी यानी कि एक्स्ट्रा इम्यूनल साइट से और जगह पे जनरल रीजन में दो जगह पे 1.5 सेंटीमीटर से ज़्यादा. ओके सो दैट इज परसिस्टेंट जनरलाइज लिम्फेडोनोपैथी. देर विल बी एन ए इज एक्यूट रेट्रोवायरल इन्फेक्शन. ए इज एक्यूट रेट्रोवायरल इन्फेक्शन एंड इन दिस केस पेशेंट्स आर एसिम्प्टोमेटिक एंड दे विल शो नॉर्मल एक्टिविटी. ओके WHO stage 2 is obviously categorized by HUMR, Hummer. So H is herpes zoster within 5 years, within previous 5 years, unintentional weight loss which is less than 10%, minor mucocutaneous manifestation and recurrent upper respiratory tract infections. Okay, this and you just mnemonics Hummer. So this performance scale symptoms are present but nearly fully ambulatory. The patient is fully ambulatory. So then you have WHO clinical stage 3. So for WHO clinical stage 3, that is Cook versus Cops. So Cook versus Cops, you can remember Cook versus Cops. So C for chronic diarrhea, O for oral candidiasis. So chronic diarrhea should be for more than 1 month. U for unintentional weight loss, which should be greater than 10%. P for prolonged fever, which should be greater than 1 month. And V for vulvovaginal candidiasis and O for oral hyaleukemia, S for severe bacterial infection and P for pulmonary tuberculosis within the last year. So in this case, obviously patient will be in the bed. Okay. And these are stage 4, WHO clinical stage 4 and these all are those diseases which are AIDS defining diseases which you can see. Okay. So this is stage 4 diseases. And so clinical stage 4, WHO clinical stage 4. So WHO clinical stage 1, 2, 3 and 4 have been divided this way. So you guys just remember APLA, Hummer and Coop versus Cop and whatever another the remaining things are left, that is all your stage 4. Okay. So now let's come to the, so this today we stop our topic here. Now we will just basically we have some more things like opportunistic infections. We will do opportunistic infections and we will do some how diagnosis part bhi karna hai and little bit of treatment we can touch. Okay, so basically when you talk about HIV, so try to remember life cycle kaise ho raha hai aur jo shuru ke jo table mein jo percentage hai ki kis percent sero conversion ka percentage, that can be asked in your exams. Okay, percentage ke bare mein yaad karo, life cycles ke bare mein yaad karo. Okay, because life cycle is basically very very important, because if you know life cycle very well then obviously aapko treatment aa gaya fir your at least drugs ka naam to aapko aa gaya. Okay, you will just remember drugs ka naam to aapko aa gaya, then treatment strategies will be done. Then you need to know about this glycoproteins and all, because if you know glycoproteins and all then aapko diagnosis aa gaya, because in the diagnosis we will use only in glycoproteins ke against mein jo antibodies form ho rahe unko hi hum use karte hain. So aapko glycoprotein ka aa gaya, theek hai. So you just remember this and how T cells are decreasing, T cells को कैसे मार रहा है, antibodies के बारे में थोड़ा जान लो. Okay, and then basically that this all will make
बेसिक नॉलेज ऑफ योर एचआईवी होना जरूरी है. ओके, बेसिक नॉलेज, तो बेसिक क्वेश्चन पूछ सकते हैं एक एचआईवी से रिलेटेड. सो नाउ लेट्स कम टू द एमसीक्यू ऑफ द डे का आंसर. सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी एटॉपिक डर्मेटाइटिस. ओके, सो ब्लू डॉट कैटरैक्ट इज फाउंड इन एटॉपिक डर्मेटाइटिस. सो ये स्ट्रेट क्वेश्चन है, इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना. सो जस्ट यू रिमेंबर दिस टेबल. सो दिस यू टेबल दिस मायोटोनिक डिस्ट्रॉपी अगर है, मायोटोनिक डिस्ट्रॉपी में किस क्रिसमस ट्री कैटरैक्ट प्रेजेंट होता है. ब्लू डॉट कॉर्टिकल कैटरैक्ट भी कहते हैं, पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरैक्ट. सो क्रिसमस ट्री कैटरैक्ट एग्जाम में बहुत यूज होता है. विल्सन्स डिजीज में सनफ्लावर कैटरैक्ट होता है, पेटल्स ऑफ फ्लावर कैटरैक्ट. सो विल्सन्स डिजीज में कॉपर डिपोजिट होगा, कैल्कोसिस और पेनिट्रेटिंग ट्रोमा. डायबिटीज मेलाइटस में स्नो फ्लैक कैटरैक्ट होता है, डायबिटीज मेलाइटस में स्नो फ्लैक कैटरैक्ट और स्नो स्ट्रॉम कैटरैक्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. डायबिटीज मेलाइटस में ये आपको पता होगा, ठीक है. सो मायोटोनिक, यू कैन रिमेंबर मायोटोनिक, सो सी एंड में आ रहा है तो क्रिसमस ट्री. ओके, यू कैन रिमेंबर विल्सन्स का, विल्सन्स को लिख दो एस. सो सनफ्लावर, सनफ्लावर का अटैक. डायबिटीज, सो डायबिटीज में मेलाइटस दोनों में ही एस एस आ रहा है तो स्नो फ्लैक और स्नो स्ट्रोम कैटरैक्ट, स्नो फ्लैक और स्नो स्ट्रोम फैक्टर. सो डाउन सिंड्रोम अगेन एस, सो डाउन सिंड्रोम इज अगेन स्नो फ्लैक कैटरैक्ट. हाइपोपैराथायरिडिज्म, हाइपोकैलेसीमिया, डिस्क्रीट वाइट कॉलर ओपेसिटी, कॉन्जेनाइटल लैम, जोनुलर कैटरैक्ट, बहुत पूछता है ये जोनुलर कैटरैक्ट किसमें दिखता है. ओके, सो हाइपोपैराथायरिडिज्म और हाइपोविटामिनोसिस, हाइपोविटामिनोसिस इज बेसिकली जोनुलर कैटरैक्ट. ओके, जोनुलर कैटरैक्ट. देन एटॉपिक डर्मेटाइटिस, एटॉपिक डर्मेटाइटिस ब्लू डॉट कॉर्टिकल कैटरैक्ट दिखता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है ना. कॉन्जेनाइटल रूबेला में न्यूक्लियर कैटरैक्ट, सो दिस अगेन दिस इज अ हिट क्वेश्चन, न्यूक्लियर कैटरैक्ट, टोटल कॉन्जेनाइटल कैटरैक्ट. गैलेक्टोसेमिया में ऑयल ड्रॉप कैटरैक्ट. ओके, गैलेक्टोसेमिया, सो गैलेक्टोसेमिया तो ऑब्वियसली ओ को बड़ा बना दो, गैलेक्टोसेमिया ऑयल ड्रॉप कैटरैक्ट. ओके.